لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر فقال عز وجل والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين فقال عز وجل ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا فقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم فقال عليه الصلاة والسلام بلغوا عني ولو آية فقال فليبلغ الشاهد الغائب فقال عليه الصلاة والسلام لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه فقال عليه الصلاة والسلام لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بھائیو دوستو اور بزرگو اللہ رب العزت نے دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی ساری کی ساری کامیابیاں اپنے دین کے ساتھ جوڑی ہیں کامیابیاں اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہیں کامیابیوں کے فیصلے اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کامیاب فرماتے ہیں اپنے دین پر چلنے والوں جو پورے دین پر چلتا ہے اور دین کو زندہ کرنے کی محنت کرتا ہے اللہ رب العزت اسے کامیاب فرماتے ہیں ایک فرد ہو ایک جماعت ہو ایک قبیلہ اور ایک قوم ہو ایک علاقے والے ہو ایک ملک والے ہوں جو بھی اس پورے دین پر چل رہے ہیں اور دین کی محنت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب فرماتے ہیں اور جو دین پر نہیں چل رہے اللہ کے احکامات کو توڑ رہے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑ رہے ہیں وہ ان کے لیے ناکامی لکھی جا چکی ان کے لیے ناکامی ان کا مقدر بن چکی وہ کامیاب نہیں ہو سکتے چاہے ہمیں ظاہری طور سے نظر آ رہا ہے بڑا ان کے پاس مال ہے بڑے اسباب ہیں چیزیں ہیں کاریں ہیں کوٹیاں ہیں لیکن انجام کے اعتبار سے وہ ناکام انجام ناکام اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مختلف قوموں کے واقعات کو بیان فرمایا کہ جنہوں نے اللہ کے حکموں کو مانا اور اپنے وقت کے نبی کے طریقوں پر چلے اللہ نے کامیاب فرما دیا چاہے وہ تعداد میں تھوڑے تھے چاہے وہ کمزور تھے چاہے ان کے پاس سامان نہیں تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے کامیاب فرما دیا اور نہ ماننے والے چاہے وہ تعداد میں زیادہ تھے چاہے وہ طاقت اور قوت میں زیادہ تھے چاہے وہ ملک اور مال والے تھے اور چاہے وہ چیزوں اسباب والے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو ناکام فرما دیا قوم عاد بڑی قوت والی قوم تھی بڑی طاقت والی قوم تھی فرمایا کہ ان جیسی قوم اللہ تعالیٰ نے پیدا نہیں فرمائی 60-60 ہاتھ لمبے ان کے قد اور ایسی طاقت والے کہ درخت کو تناور درخت کو پکڑ کر ہلاتے دونوں ہاتھ سے پکڑ کے ہلاتے اور جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتے اور ان کا نعرہ تھا من اشد منا قوا ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے اللہ تعالی کا فرمایا اولم یروا ان اللہ الذی خلقہم هو اشد منہم قوا
क्या उन्होंने नहीं देखा कि जिस अल्लाह ने उनको पैदा किया है वो उनसे ज्यादा ताकत वाले हैं। अल्लाह ताला ने ही उनको ताकत दी, अल्लाह ताला ने ही उनको जिस्म दिया, अल्लाह ताला ने ही उनको ये सिफत अता फरमाई। आज अल्लाह ही को भूल गए और अल्लाह की नाफरमानी करने लगे, अल्लाह ताला की नाफरमानी करने लगे। वइला आदिन अखाहुम हूदा, अल्लाह ताला ने हजरत हूद अला नबीना व अलैहि सलाम को उनकी तरफ भेजा, वो आगे दावत देते रहे, उनको अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, एक अल्लाह को मान लो। قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره, ऐ मेरी قوم तुम अल्लाह की इबादत कर लो, अल्लाह की इबादत करने वाले बन जाओ, एक अल्लाह को एक मान लो, माबूद एक ही है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं। अल्लाह एक है, वही एक अल्लाह माबूद है, उनके अलावा कोई माबूद नहीं। नफ़ा और नुकसान और बीमारी और तंदुरुस्ती, जिंदगी और मौत, कामयाबी और नाकामी, एक अल्लाह के हुक्म से आती है। जो अल्लाह चाहते हैं वो होता है और जो अल्लाह नहीं चाहते वो नहीं होता, अल्लाह के चाहने से होता है, अल्लाह के चाहने से होता है। सारी मखलूक मिलकर किसी एक आदमी को अगर अल्लाह ना चाहे तो नफा नहीं दे सकते, और सारी मखलूक मिलकर एक आदमी को नुकसान पहुंचाना चाहे और अल्लाह पाक नुकसान से उसको बचाना चाहे तो उसको नुकसान नहीं पहुंच सकता, नुकसान नहीं पहुंच सकता। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का हुक्म हो गया कि हिजरत फरमाइए, मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की हिजरत फरमाइए। अब जाहिरी असबाब कोई नहीं, जाहिरी असबाब सारे हलाकत के, कि उस रात को 100 आदमियों ने, काफिरों ने आपस में बैठ के सोचा क्या करना चाहिए, अगर एक कबीले वाले एक कौम वाले नाऊज़ु बिल्ला हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुँचाएंगे तो उनके कबीले वाले कुरैश उनके खिलाफ खड़े हो जाएंगे और वो उनसे मुकाबला करेंगे। उन्हें क्या 100 कबीलों के एक एक आदमी को लेकर उनको मुकर्रर करो कि वो उनको नुकसान पहुंचाएं, एक कबीले वाले 100 कबीलों से कहां तक मुकाबला करेंगे। चाहे 100 आदमी नंगी तलवारें लेकर आपके घर के इर्द गिर्द खड़े हो गए, 100 आदमी एक नाऊज बिल्ला एक शख्सियत को नुकसान पहुंचाने के लिए, उधर अल्लाह पाक को हुक्म हो गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत अल्लामुल गुयूब है, सब कुछ जानने वाले हैं, दिलों के भेदों को जानने वाले। अल्लाह पाक चाहते तो जिस वक्त ये सोच रहे थे आपस में बैठकर, उस वक्त अपने नबी को हुक्म दे देते कि आप निकल जाइए, आपके खिलाफ सोच विचार हो रही है। नहीं, उस वक्त हुक्म नहीं आया। तो कुफर को और काफिर को अल्लाह पाक पूरा मौका देते हैं, अपने सारे जतन कर ले, अपने सारे जोर लगा ले, फिर अल्लाह ताला अपनी कुदरत को जाहिर करो। फिरौन को मौका दिया, बहुत मौका दिया, बहुत मोहलत दी, और अल्लाह के नबी हजरत मूसा अला नबीना व अलैहिस्सलाम उसको समझाते रहे, अल्लाह की तरफ से उनकी पकड़ आती रही। 9 निशानियां अल्लाह पाक ने उतारी, हर निशानी आती थी, और जब निशानी आती थी अल्लाह का अजाब आता था तो खुशामद करने लगता था और कहता था ए मूसा आप दुआ कर दीजिए अल्लाह ताला ये हमसे अजाब को दूर कर दे तो फिर हम आपकी बात मान लें। अल्लाह ने अजाब भेजा खून का, फिरौन का आदमी गिलास में पानी लेता, हाथ में पकड़ता तो पानी खून बन जाता, दूध प्याले में लेता, हाथ में पकड़ने की देर थी कि खून बन जाता। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वालेसलाम के कौम वाले बनी इसराइल अपने हाथ में लेते थे वो दूध, पानी का गिलास जो खून बन चुका था फिरौन के, अब फिरौन की कौम के हाथ में, अब अगर बनी इसराइल को कोई आदमी लेता उसके हाथ में आते वो फिर पानी बन जाता। बनी इसराइल के हाथ में जो ईमान वाले थे उनके हाथ में वो पानी है, उनके हाथ में वो जो है दूध है, और जैसे ही फिरौन के कबीले किबती ने हाथ में पकड़ा वो पानी खून बन गया, वो दूध खून बन गया। अब फिरौन आजी करता ए मूसा हमें इससे बचा लीजिए, अपने रब से दुआ करिए, और जैसे ही आप ये दुआ करेंगे हमसे ये अजाब टल जाएगा तो फिर आपको मैं बनी इसराइल को साथ ले जाने की इजाजत दे दूंगा और मैं ईमान ले आऊंगा।
मैं ईमान भी ले आऊंगा और मैं इजाजत दूंगा अपनी कौम को लेकर आप मिस्र से निकल जाइए। आप दुआ समाते और जैसी वो अदाब टलता फिर हट धर्म फिर वो जिद्दी, भाई बत्तियां ही बंद ना करो भाई अल्लाह के वली अंधेरा हो गया, लोगों को नींद आ जाएगी, इधर की बत्तियां भी खोल दो, ये बाई तरफ की बत्तियां भी खोल दो शुमाल की तरफ की, अंधेरा होगा ना फिर नींद आने लगती है, थोड़ी देर के बाद जब रोशनी हो जाए फिर बंद कर दीजिएगा, इधर की बत्तियां भी खोल दीजिए। और कभी अल्लाह ताला ने मेंढकों का अदाब भेज दिया, हर जगह मेंढक, उनके बिस्तरों में मेंढक, उनके खाने की जगहों में मेंढक, उनका खाना मेंढक, पानी ले हाथ में गिलास में वो मेंढकों से भरा हुआ है, दूध हाथ में ले वो मेंढकों से भरा हुआ है, उनके बिस्तरों में मेंढक, एक परेशानी एक तकलीफ में जीना मुश्किल हो गया, जीना मुश्किल हो गया, कमरों में मेंढक, बावर्ची खाने में मेंढक, बर्तनों में मेंढक, खाने की चीजों में मेंढक, अल्लाह ताला ने मेंढकों का अदाब भेज दिया, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अब फिरौन अपनी सारी ताकतों के साथ अपने सारे मुल्क और फौजों और पुलिस वालों के साथ उन मेंढकों से नहीं बच सकता, एक मेंढक छोटा सा जानवर उससे तंग आ गया, उसकी कौम तंग आ गई, अब फिर मजबूर होकर हज मुझे सलाम से दरख्वास्त करने लगा, उनके सामने आजी या मिन्नत खुशामद करने लगा, ए मुझे दुआ कर दो अल्लाह ताला हमें इस मेंढकों के अदाब से बचा ले। हर चीज है मेंढक, बनी इसराइल ईमान वाले उसको हाथ मिले तो वो दूध का दूध पानी का पानी, और किफ्ती फिरौन के कौम का आदमी हाथ में ले तो मेंढक, अल्लाह ने ढील दी मौका दिया और बाज अदाब भेजकर उसको थोड़ा सा मौका दिया कि इससे वो इबरत पकड़ ले कि अल्लाह पाक हर चीज पर कादिर है, जो अल्लाह का हुक्म होता है वो होता है, जो अल्लाह चाहते हैं वो दुनिया में वजूद में आता है। लेकिन वो जिद्दी आदमी नहीं माना, तो मैं कह रहा था कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में है, रात का वक्त है और 100 आदमी घर के इर्द गिर्द खड़े हुए हैं, नाऊज़ु बिल्लाह हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने के लिए। जब अल्लाह का हुक्म आ गया, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहहू से इरशाद फरमाया कि तुम मेरे बिस्तर पे सो जाओ, मेरे बिस्तर में तुम सो जाओ, और ये काफिरों की अमानतें मेरे पास हैं, काफिरों की अमानतें मेरे पास हैं, ये तुम सुबह को दिन में उन अमानत जिनकी जिनकी अमानतें हैं उनको अमानतें, वो लोग तो आपकी जान के पीछे पड़े हुए हैं, आपको नाउज बिल्ला नुकसान आपके शहीद करने के दर पे हुए हैं, और हुजूर उन्हीं की अमानतों को उन तक लड़ाने का इंतजाम कर रहे हैं, इतने ज्यादा अमीन इतने ज्यादा जो है हमदर्द खैर ख्वाह। हजारी से इशात माया ये अमानतें जिनकी हैं उनको पहुंचा के फिर हमारे पास आ जाना मदीने मुनव्वरा। अब हजारी यकीन हो गया कि हुजूर ने इशात फरमा दिया कि हमारे पास आ जाना, अब ये सारे मक्के वाले मिलकर भी मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकते, अल्लाह के रसूल ने इशात फरमा दिया, अब नहीं हो सकता कि मुझे नुकसान पहुंचाए, इत्मीनान से लेट गए आपके बिस्तर पर। और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दरवाजे से निकलने लगे एक मुट्ठी मिट्टी की उठाई और उनकी तरफ फेंक दी और ज़बाने मुबारक पे सूरह यासीन की आयत वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दा वमिन खल्फिहिम सद्दा फअग्शयनाहुम फहुम ला युबसिरून, मिट्टी उठा के फेंकी, वो 100 के 100 आदमियों की आंखों में चली गई, आंखें मलने लगे। देखिए अल्लाह की कुदरत, जब अल्लाह ताला एक शख्स की एक जात की हिफाजत फरमाने लगे, फरमाने का इरादा हो तो 100 आदमी तलवारें लेकर भी उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकते, एक मुट्ठी मिट्टी से अल्लाह ने आपकी हिफाजत फरमा दी, वो आंखें मलने लगे और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत पढ़ते हुए उनके बीच में से निकल गए, वहां से निकलकर सीधे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु घर पहुंच गए। आम तौर से तो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर घर रोजाना तशरीफ ले जाते थे, लेकिन इस वक्त जो पहुंचे ये वक्त नहीं था आपके यहाँ तशरीफ लाने का। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रोजाना हमारे घर तशरीफ लाते थे लेकिन ये वक्त नहीं था, हजरत अबू बकर जब आपको आते हुए देखा तो समझ गए कोई अल्लाह का हुक्म आ गया है, अल्लाह का हुक्म आ गया। चाचे आप पहुंचे और इरशाद फरमाया ऐ अबू बकर मुझे हिजरत का हुक्म हो गया है, मुझे हिजरत का हुक्म हो गया है,
حضرت ابوبکر نے فوراً پوچھا کہ یا رسول اللہ صحبت آپ کا ساتھی کون ہوگا؟ ارشاد ہوا کہ تم میرے ساتھی ہو گئے. خوش ہو گئے, انتظار میں تھے اور دل سے چاہ رہے تھے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرمائیں تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کا رفیق بنا دے, میں آپ کا ساتھی ہوں. یقیناً دعائیں بھی کر رہے ہوں گے. اور اسی وقت کے لیے دو اونٹنیاں آپ نے الگ کر کے رکھی تھی, ان کو پالا تھا, ایک اونٹنی میرے لیے, ایک اونٹنی حضور کے لیے. جب ہجرت فرمائیں گے تو اس وقت سواری کی پریشانی نہ ہو, دو اونٹنیاں تیار ہیں. فوراً آسیہ کے رسول اللہ خوش ہو گئے اور عرض کیا کہ رسول اللہ یہ دو اونٹیاں میں نے اس وقت کے لیے رکھی ہوئی ہیں, ایک جناب کی خدمت میں ہدیہ. فرمایا کہ نہیں, میں تم سے قیمتاً لوں گا, قیمتاً لوں گا. یہ ہجرت کا سفر ہے, یہاں اللہ کے راستے میں نکلنا, اپنی جان اپنا مال. اسی لیے ہمارے بڑے ماتے ہیں کہ جب ہم اللہ کے راستے میں نکلے, جب اللہ کے راستے میں نکلے اپنا مال اپنی جان لے کے نکلے, کسی اور کا مال لے کے نہ نکلے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اونٹنی قبول نہیں فرمائی, حالانکہ آپ ارشاد ماتے ہیں کہ جتنا مجھے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے مال نے فائدہ پہنچایا اور جتنا ان کے مال نے نفع پہنچایا وہ کسی کے مال سے مجھے اتنا نفع نہیں ہوا, اور جتنے مجھ پہ انہوں نے احسان کیے ہیں میں ہر ایک, جس نے مجھ پہ احسان کیا ہر ایک کے احسان کا بدلہ میں دنیا میں دے چکا ہوں, لیکن ابوبکر کے احسان کا بدلہ میں نہیں دے سکا, اللہ تعالیٰ ہی ان کو آخرت میں بدلہ عطا فرمائیں گے. اتنے احسانات ان کے, اتنا آپ نے خرچ کیا, بڑے تاجر تھے, مکہ مکرمہ کے بڑے مشہور تاجر تھے, لیکن دین پر حضور پہ خرچ کرتے کرتے یہ حال ہو گیا کہ بدن پہ پہننے کے کپڑے بھی معمولی سے رہ گئے, بدن پہ پہننے کے کپڑے ہی معمولی سے رہ گئے, تاج کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور اس میں بٹن کی جگہ کانٹے, ببول کے کانٹے لگائے ہوئے ہیں. وہ بڑے تاجر, مکہ مکرمہ کے بڑے تاجر اللہ کی راہ میں دین پہ خرچ کرتے رہے, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پہ خرچ کرتے رہے, لیکن جب ہجرت کا موقع آیا حضور نے ارشاد فرمایا کہ نہیں, میں ہدیہ قبول نہیں کروں گا, یہ ہجرت کا سفر ہے, اللہ کے راستے کا سفر ہے, میں تم سے خریدوں گا. مدینہ منورہ پہنچ کے میں جب اللہ کا وسعت دیں گے میں اس کی قیمت ادا کر دوں گا. کبھی اللہ کے راستے میں دوسرے کے پیسے پہ نہیں نکلنا چاہیے, اپنی جان اپنا مال. چاہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ رفیق سفر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نکلے. اب دیکھیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا اللہ نے ارادہ فرما لیا, آپ کے ساتھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے ارادہ فرما لیا. سارے مکہ مکرمہ والے آپ کے دشمن بنے ہوئے ہیں, آپ کی جان دینے کے در پہ ہیں, اور جناب آپ کو نعوذ باللہ شہید کرنے کے در پہ ہیں, اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ کی حفاظت فرمائیں. 100 آدمی آپ کو شہید نہ کر سکے. اب کسی نے کہا کہ محمد تو نکل گئے صلی اللہ علیہ وسلم, آپس میں کہنے لگے کیسے نکل سکتے, ہم یہاں کھڑے ہوئے مجاز ہے یہاں سے نکل جائے. ارے وہ نکل گئے, نہیں نکلے. اب جو دیوار کے اوپر سے اندر جھانکا, آپ کے بستر پہ کوئی لیٹے ہوئے سو رہے, وہ دیکھو لیٹے ہوئے. پھر کچھ شخص پڑا, اندر گھسے, جا کے جب چہرے پہ سے کپڑا ہٹایا, دیکھا تو وہ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, ان کو مارنے لگے, پیٹنے لگے. محمد کہاں ہے؟ مجھے کیا پتا کہاں ہے, تم باہر کھڑے ہوئے ہو, تم 100 آدمی کھڑے ہوئے, تمہیں بتاؤ کہاں ہے, میں تو یہاں لیٹا ہوا, مجھے کیا پتا کہاں ہے. اب بھاگے, دوڑا ادھر ادھر, کہاں چلے گئے آپ, کہاں چلے گئے. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رفیق کو لے کر مکہ مکرمہ سے نکلے اور سیدھے غار ثور میں پہنچ گئے. حضرت ابوبکر صدیق نے عرض کیا کہ رسول اللہ آپ ذرا باہر ٹھہریے, میں ذرا غار کے اندر کی صفائی کر دوں. غار کے اندر تشریف لے گئے, سارے غار کی صفائی کی, اور جتنے اس میں سوراخ وراخ تھے اپنے کپڑے پھاڑ پھاڑ کے سوراخ بند کر دیے, اس کے اندر کوئی کیڑا مکوڑا نہ ہو, کوئی سانپ یا بچھو نہ ہو, اور حضور کو نقصان پہنچے. سارے سوراخ بند کر دیے, ایک سوراخ کے لیے کپڑا نہیں بچا. اب حضور سے آتے لگے رسول اللہ اندر تشریف لے آئیے. حضور تشریف لے آئے,
अब घार के अंदर आ गए, अल्लाह रब्बुल इज्जत हिफाजत करना चाहते हैं और सारे मक्के वाले आपके आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। होता वो है जो अल्लाह चाहते हैं। सारी दुनिया वाले मिलकर एक आदमी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते अगर अल्लाह का इरादा ना हो, अगर अल्लाह का इरादा ना हो। घार में तशरीफ ले गए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने आपसे अर्ज किया कि हजरत आराम फरमा लीजिए। हुजूर आपकी ईरान पर, हजरत अबू बकर सिद्दीक आलम की ईरान पर सर रखकर लेट गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक आलम दिल में सोचा ये एक सुराख इसको मैं बंद नहीं कर सका, ऐसा ना हो इसमें कोई नुकसान देने वाला, कोई मूजी ईजा देने वाला कोई इसमें जानवर हो। अपने दूसरे पाँव की एड़ी इसके ऊपर रख दी। अल्लाह की शान, उस सुराख के अंदर सांप था, सांप था। अब सांप ने आपके पाँव में डस लिया, सांप ने डस लिया। अब तकलीफ शुरू हो गई। हजरत अबूबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को तकलीफ शुरू हो गई, लेकिन तकलीफ को बर्दाश्त कर रहे हैं कि अगर मैं हिला तो हुजूर की आंख खुल जाएगी, हुजूर की आराम में खलल पड़ेगा। ऐसे जान इसार थे, ऐसे हुजूर के कुर्बान होने वाले थे, हिल नहीं रहे, तकलीफ हो रही है, सांप का डसा हुआ, सख्त तकलीफ। लेकिन तकलीफ की शिद्दत से आंखों से आंसू निकल आए। आंसू जो निकले वो हुजूर के चेहरे पे पड़े। हुजूर घबरा के उठे, अबूबकर क्या हुआ, अबूबकर क्या हुआ? या रसूलल्लाह ये एक सुराख रह गया था, सारे सुराख बंद कर दिए थे, ये एक सुराख रह गया, इस पे अपना पांव रख दिया था, किसी जानवर ने काट लिया, लाओ दिखाओ कहाँ काटा है। जहां सांप ने डसा था वहां उंगली रखी, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब मुबारक निकाला, अपनी उंगली से वहां लुआब लगा दिया। अल्लाह हर चीज पर कादिर है, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अल्लाह ताला ने आपके लुआब मुबारक से ऐसी वो तकलीफ दूर कर दी और आपको उसी वक्त उस तकलीफ खत्म हो गई और ऐसा हो गया जैसे कोई तकलीफ ही नहीं थी। अल्लाह ने पूरी सेहत आजमा दी, उस सांप के जहर को अल्लाह ने आपके लुआब मुबारक से खत्म कर दिया। जो अल्लाह चाहते हैं वो होता है। अच्छा, अब गार के अंदर दोनों हजरात तशरीफ फरमा है, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू सिद्दीक। एक मकड़ी ने गार के दरवाजे पर जो अंदर दाखिले का रास्ता था उस पे जाला तन दिया। मकड़ी को क्या था, पहले जाला ताना नहीं, अब जाला तन रही है। ये तो अल्लाह की कुदरत, अल्लाह का हुक्म चल रहा है, अल्लाह का निजाम चल रहा है। मकड़ी जाला तन दिया। अब मक्का मुकर्रमा के जो लोग थे उनमें खोजी भी थे, सुराग रसा जिसे आजकल कहते हैं, खोजी भी थे। वो निशाने कदम ढूंढते ढूंढते, आजकल के तो खोजी कहते हैं कि वो कच्चे रास्तों में खेतों में तो वो निकाल लेते हैं, लेकिन पक्की सड़क पर आ जाए, पक्के रास्ते पर आ जाए तो कहते हैं यहाँ हम बेबस हैं, यहाँ कोई निशान नहीं है, अब नहीं मालूम कहाँ गए हो। लेकिन वो खोजी ऐसे थे कि वो ढूंढते ढूंढते पहाड़ तक पहुंच गए और पहाड़ पर भी उन्होंने खोज लगा लिया और गार तक पहुंच गए कि वो दोनों यहाँ गार तक आए हैं। गार तक तो आए हैं, इसके बाद कहाँ गए ये हमें नहीं मालूम, गार के अंदर तो नहीं गए। इसलिए कि गार के अंदर गए होते तो ये जाला साबुत ना होता, जाला टूट चुका होता। अल्लाह ने अकलों पर्दे डाल दिए, ये ख्याल नहीं आ रहा कि भाई हो सकता है इनके गार के अंदर जाने के बाद मकड़ी जाला तना हो, ये दिमाग में नहीं आ रहा। कोई बात नहीं, जाला ही तो है, हम तोड़ के अंदर देख लें, जाले को साफ करके हम देख लें अंदर। नहीं, ये दिमाग में नहीं आ रहा। तो दिल भी अल्लाह के हाथ में है, दिमाग भी अल्लाह के हाथ में है, इंसान का सारा जिस्म अल्लाह के हुक्म के ताबे है। अब वहां खड़े हुए आपस में कह रहे हैं कि यहां तक तो आए हैं, उनके निशाने कदम यहां तक तो पहुंचे हैं, अब कहां चले गए इसके बाद पता नहीं कहां चले गए। क्या आपस में बातें कर रहे हैं, हजरत अबूबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु, गार ऐसा है कि अगर आदमी बाहर खड़ा हो तो गार जरा थोड़ा सा नीचे है, नशेब में है, तो वो खड़ा हुआ गार के अंदर नहीं देख सकता, लेकिन जो गार के अंदर है उसको बाहर वाले के कदम और पांव नजर आते हैं। हजरत अबूबकर ने आज किया कि या रसूलल्लाह ये काफिर तो यहाँ तक पहुंच गए, हमको ढूंढते ढूंढते यहाँ तक पहुंच गए, यहाँ तक पहुंच गए, घबराए गए। हुजूर ने इरशाद फरमाया
ऐ अबू बकर, तुम्हारा क्या ख्याल है उन दो शख्सों के बारे में जिनके साथ तीसरा अल्लाह है? ऐ अबू बकर, तुम्हारा क्या ख्याल है उन दो शख्सों के बारे में जिनके साथ तीसरा अल्लाह है? अब हिमाया, ला तहजन इन्नल्लाह मअना, ऐ अबू बकर तुम घबराओ नहीं, यकीनन अल्लाह हमारे साथ है। और फिर उसी वक्त एक काफिर को जो ढूंढने निकले थे उन्हीं में से एक को पेशाब आने लगा, तो वो गार के मुंह की तरफ बैठ के पेशाब करने लगा। हुजूर ने इशारा किया, अबू बकर देखो देखो, अगर इनको अंदाजा होता कि हम अंदर हैं तो कभी ये इधर मुंह करके पेशाब ना करता, ये तो दूसरी तरफ मुंह करके पेशाब करता। ये गार की तरफ मुंह करके पेशाब इसीलिए कर रहा है, इनको यकीन है कि गार के अंदर तो कोई है नहीं, इसलिए इधर मुंह करके पेशाब करता है। अब वो ढूंढ कर वापस चले गए। अल्लाह ने अपनी मदद जाहिर फरमाई, अल्लाह ने अपनी कुदरत जाहिर, खुद अल्लाह तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि मकड़ी का जाला, इन अवहनल बुयूति लबैतुल अनकबूत, घरों में सबसे कमजोर घर, घरों में सबसे कमजोर घर मकड़ी का जाला है, मकड़ी का घर है सबसे कमजोर। एक तिनका लेके आदमी इसको फेरे तो उसका जाला साफ हो जाता है, एक तिनका, मामूली सा तिनका लेकर जाला साफ। लेकिन अल्लाह ताला दुनिया के सबसे कमजोर घर से सबसे ऊंची शख्सियत की हिफाजत फरमा रहे हैं, सबसे ऊंची शख्सियत की जिनकी तलाश में सैकड़ों लोग फिर मारे मारे फिर रहे हैं, अल्लाह उनकी बात फरमा रहे। अल्लाह ताला बड़ी कुदरत वाले, इन अवहनल बुयूति लबैतुल अनकबूत, घरों में सबसे कमजोर घर से अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमा रहे। अच्छा, तीन दिन आपने वहां क़याम फरमाया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने बकरियों के चरवाहे को मुकर्रर फरमाया हुआ था, वो दिन भर बकरियां चराता था और शाम को बकरियों का दूध धोकर और रात के अंदर जब और चरवाहे अपनी बकरियां लेके मक्का मुकर्रमा वापस जा रहे होते थे तो ये चरवाहा भी अपनी बकरियां लेके उनके साथ साथ चलता और थोड़ा आहिस्ता चलता था, वो आगे हो जाते वो तेज चल रहे होते, घर की तरफ जा रहे होते थे उनकी बकरियां, वो चरवाहे तेज तेज जा रहे होते, इनके चरवाहा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता चलता, हत्ता कि वो आगे बढ़ जाते ये पीछे रह जाता और बकरियों का दूध निकाल कर शाम को अंधेरे में गार में लेके आता। ये दोनों हजरात बकरी का दूध नोश, बकरियों का दूध नोश फरमाते और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ आलम के साहबजादे दिन भर मक्का मुकर्रमा फिरते रहते, घूमते रहते, हालात मालूम करते रहते और शाम को आकर मक्का मुकर्रमा के हालात सुनाते थे, मक्का मुकर्रमा के हालात सुनाते थे। तीन दिन आप गार में रहे, उसके बाद माया चलो चलते। अब देखिए अल्लाह की दूसरी मदद, अब जब चले हैं दोनों हजरात ऊंटनियों पर सवार, एक तीसरा आदमी ले लिया था हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने रास्ते की रहबरी के लिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक आलम को लोग पहचानते थे, मक्का मुकर्रमा के रहने वाले पुराने बड़े ताजिर, अब कोई जान पहचान वाला मिलता हजरत अबू बकर से पूछता ये तुम्हारे साथ दूसरे कौन है और तीसरे कौन है, तो फरमाते कि ये जो मेरे साथ है ना ये रहबर हैं, राह दिखाने वाले हैं। अब वो ही समझता कि शायद ये रास्ता दिखाने वाले हैं और उनके हदब बगर की मंशा ये होती थी कि अल्लाह के नबी हैं, ये गुमराही से हिदायत की राह दिखाने वाले, गुमराही से हिदायत की राह दिखाने वाले। इसी तरह चलते रहे। अब तशरीफ ले जा रहे हैं, पीछे से एक सवार आता है, उसने जो देखा कि दो सवार जा रहे हैं ऊंटियों पे सवार हैं, ओहो यही वो दोनों हैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। तो अब वो पीछे से आ रहा है, पीछे से आ रहा है। हज़रत अबू बकर ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह ये हमको पकड़ने वाला पीछे आ गया, पकड़ने वाला पीछे आ गया। अब वो पीछे से आ रहे हैं। हज़रत अबू बकर ने अर्ज किया कि या अल्लाह के रसूल ये हमको पकड़ने के लिए पीछे आ गया, हम तक पहुंच रहा है। आपने
इशारत में आने दो आने दो। करीब पहुंच गया। जब करीब पहुंचा हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, आपकी दुआ की कि सुबह के घोड़े के पांव जमीन में धंस गए, सुराखा के पांव जमीन में धंस गए, घोड़े के पांव जमीन में धंस गए। अब बड़ी कोशिश कर रहा है सुराखा, उसका सवार, घोड़े का सवार बड़ी कोशिश कर रहा है, पांव नहीं निकलते। समझ गया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की है, उनकी दुआ से मैं मुसीबत में फंस गया। कहा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दुआ कर दीजिए, आप दुआ कर दीजिए, मैं इस मुसीबत से निजात पा जाऊं। आपने दुआ फरमा दी, उसके घोड़े के पांव जमीन से निकल आए। अब उसने वादा तो किया था कि मैं वापस चला जाऊंगा, लेकिन चूंकि अबू जहल ने ये ऐलान किया हुआ था कि जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदा या मुर्दा लेकर आए, जिंदा या मुर्दा लेकर आए, उसको 100 ऊंट इनाम दूंगा, 100 ऊंट। उस जमाने में ऊंट बड़ा कीमती जानवर, बड़ा कीमती माल था। जैसे आजकल हम ये सोच लें, कोई आदमी ऐलान करे जो ये काम कर ले, इतना बड़ा काम कर ले, उसको 100 कारें इनाम दूंगा। एक काल भी आदमी के लिए बहुत बड़ी चीज है, चीज आएगी 100 कारें। तो उस जमाने में एक ऊंट भी किसी के पास हो तो बड़ा वो फखर करता था कि मेरे पास सवारी है, और 100 ऊंट का उसने इनाम का लालच दिया था कि 100 ऊंट दूंगा। अब सुराखा को फिर लालच आया, फिर लालच आया, फिर आगे बढ़ा, फिर उसने दुआ फरमाई और सुराखा के घोड़े के पांव फिर जमीन में धंस गए। 2 मरतबा या 3 मरतबा इस तरह हुआ। फिर आखिरी मरतबा उसने कहा कि ऐ मोहम्मद, अब मैं वादा करता हूं कि आपका पीछा नहीं करूंगा, बल्कि सिर्फ पीछा नहीं करूंगा, वापस लौट जाऊंगा, और जो इस रास्ते पे लोग आ रहे होंगे उनसे मैं कहूंगा कि इस रास्ते पे मैं होकर आ गया, इस रास्ते पे नहीं है, तुम कोई और तलाश करो, मैं उनको भी इस रास्ते से भटका दूंगा। आप जो आए थे हुजूर को नाऊज बिल्ला शहीद करने के लिए, अब अल्लाह ताला का ऐसा निज़ाम चला, अल्लाह का ऐसा हुक्म चला कि वही आपकी हिफाजत करने वाले बन गए। जो आए थे आपको शहीद करने के लिए, आपको पकड़ने के लिए, उन्हीं को अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत के लिए मुकर्रर फरमा दिया। वो कह रहे हैं कि मैं वापस जाऊंगा और इस रास्ते पे जो मुझे मिलेगा उसको मैं भटका दूंगा, उसे कहूंगा मैं आगे तक होकर आ गया, इस रास्ते पर नहीं है, कहीं और तलाश करो। आपने इशारत फरमाया ऐ सुराखा, मफहूम इस तरह से है, ऐ सुराखा तुम्हारा क्या हाल होगा उस वक्त जब किसरा के कंगन तुम्हारे हाथ में होंगे। सुराखा की तो आंखें फट गई, किसरा इब्ने हुरमुज, किसरा जो था उस जमाने में हुजूर के जमाने में ये 2 बड़ी ताकतें थी, रूम और फारिस। तो फारिस का जो बादशाह होता था उसे किसरा कहते थे, तो बड़ी ताकतें थी और इनका दबदबा था, इनका बड़ा रोब था। तो आप इशारत पाया कि तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम्हारे हाथ में किसरा के कंगन होंगे। तो उसने कहा किसरा इब्ने हुरमुज। आपने शाख में हाँ किसरा इब्ने हुरमुज, यानी हाल तो ये था कि इतना खौफ, जान का खतरा, पकड़े जाने का खतरा, और आप उसको खुशखबरी सुना रहे हैं कि तुम हमें छोड़ के आपस चले जाओगे, अल्लाह ताला तुमको किसरा के कंगन अता फरमाए। चाहते ऐसे ही हुआ हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के जमाने में, जब फारिस फतह हुआ और वहां का सारे खजाने मदीना मुनव्वरा लाए गए, मस्जिद नबी में ढेर लगा दिया गया, तो सुराखा इब्ने मालिक खड़े हो गए और कहा कि ऐ अमीर मुमिनीन, किसरा के कंगन हुजूर मुझे दे चुके हैं। हुजूर ने आपको कैसे दे दिए? कि नहीं, हुजूर ने मुझे हिजरत के मौके पे प्रसाद माया था, ये कंगन मेरे हैं। और जब उन्होंने सबूत पेश कर दिया तो फिर हजरत उमर ने किसरा के कंगन हजरत सुराखा को इनायत फरमाए। हुजूर का उस वक्त का वो फरमाया हुआ इरशाद आज हजरत उमर के जमाने में खिलाफत में पूरा हुआ। अब अल्लाह ताला हिफाजत फरमा रहे हैं, तो वहां मकड़ी के जाले से हिफाजत फरमाई, और घर से निकलते हुए हुजूर ने एक मुट्ठी मिट्टी की उठाई
और फेंकी, अल्लाह ने उससे हिफाजत फरमा दी। 100 आदमियों की आंखों में मिट्टी चली गई, आंखें मर रही हैं, और हुजूर उनके बीच बीच में से इत्मीनान से कुरान सूरह यासीन की आयत पढ़ते हुए उनके बीच में से निकल गए। अब सुराका पीछे पहुंच गया, वो देख रहा है ये दोनों जा रहे हैं और यही है हजरत मोहम्मद, पहचान भी लिया, आपसे दुआ भी करा रहा है, अल्लाह उससे उसके शर से अल्लाह इनकी हिफाजत फरमाए। मेरे मोहतरम भाई दोस्त बुजुर्गों, करने वाले अल्लाह है, इसका हमने यकीन बनाना है, इसकी दावत देनी है कि अल्लाह के चाहने से होता है, जो अल्लाह चाहते हैं वो होता है। दुनिया में सारे हालात अल्लाह के इरादे से होते हैं, अल्लाह के चाहने से होते हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा एक मरतबा हुज़ूर के साथ सवारी में सवार थे, तो हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, ए अब्दुल्लाह, ए लड़के, तुम्हें चंद कलिमात सिखाता हूँ, इनको याद कर। आपके चचा के बेटे हैं, हज़रत अब्बास लालू के साहबजादे हैं। इरशाद फरमाया, इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़ुका, ए अब्दुल्लाह, तुम अल्लाह की यानी अल्लाह के दीन की हिफाजत करो, अल्लाह के अवामिर की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाए। अब मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, अल्लाह की हिफाजत काफी है, अल्लाह ताला जिसकी हिफाजत का इरादा फरमा ले उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। वो उर्दू में भी एक मुहावरा है ना, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, जिसकी अल्लाह हिफाजत फरमाए उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। या उसका इशारा फरमा दिया, अल्लाह की हिफाजत लेनी हो अल्लाह के अवामिर की, अल्लाह के दीन की हिफाजत करो, अल्लाह के एक एक हुक्म पर अपनी जिंदगी को लाओ, अपने घर वालों की, अपने बच्चों की, अपने खानदान की, अपने रिश्तेदारों की, अपने इलाके वालों की, सारी उम्मत को इस पर लाओ कि अल्लाह के दीन पर चलने वाले बन जाए, अल्लाह के पूरे दीन पर अमल करने वाले बन जाए। इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़ुका, तुम अल्लाह के दीन की हिफाजत करो, अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारी हिफाजत करे। तुम अल्लाह की हिफाजत यानी अल्लाह के दीन की, अल्लाह के अवामिर की हिफाजत करो, अल्लाह को अपने सामने पाओ। हर वक्त तुम अल्लाह के साथ होगे, हर वक्त अल्लाह के साथ, अल्लाह तुम्हारे सामने होंगे, जो अल्लाह से मांगोगे अल्लाह उसको पूरा कर देंगे, तुम्हारी मांग को अल्लाह पूरा कर देंगे, तुम्हारी परेशानी को अल्लाह दूर घुमा देंगे, तुम्हारी जरूरत को अल्लाह पूरा फरमा देंगे, अल्लाह को अपने सामने पाओ। और इशाक माया कि देखो, जब तुम्हें कुछ मांगना हो तो भाइयों किससे मांगो, बता दीजिए भाई, अल्लाह ही से मांगो। जब कुछ मांगना हो तो किससे मांगो भाई, अल्लाह ही से मांगो। वस्तानता फस्ताइन बिल्ला, और जब तुम्हें मदद मांगनी हो तो मदद किससे मांगो भाई, अल्लाह ही से मदद मांगो। वस्तानता फस्ताइन बिल्ला, जब तुम मदद मांगनी हो एक अल्लाह ही से मदद मांगो, अल्लाह ही मदद फरमाने वाले हैं। देखिए, हम हर नमाज की हर रकत में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, और उसकी एक आयत क्या है, उसकी एक आयत क्या है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ए अल्लाह, हम आप ही की इबादत करते हैं और आप ही से मदद चाहते हैं। मदद किसे मांगनी है, अल्लाह से, अल्लाह ही से मदद लेनी है, और अल्लाह ही मदद फरमाने वाले हैं। जिसकी अल्लाह मदद फरमाए कोई उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता, कोई उसको नुकसान पहुंचा सकता। तो मेरे मोहतरम भाई दोस्त बुजुर्गों, आज मैं ये कर रहा था कि अल्लाह ताला ही सब कुछ करने वाले हैं, इस यकीन को हमने बनाना है, और इस यकीन की दावत दे देकर अपने दिलों से अल्लाह के गैर का यकीन निकालना है, अल्लाह की हर गैर का यकीन, अल्लाह का हर गैर, सारी मखलूक अल्लाह के इरादे के बगैर, अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ नहीं कर सकते। अल्लाह का फैसला चलता है, अल्लाह का हुक्म चलता है, अल्लाह का फैसला चलता है। जिंदगी मौत, बीमारी तंदुरुस्ती, कामयाबी नाकामी और इज्जत जिल्लत सब अल्लाह के हुक्म से। قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب आप कह दीजिए, अल्लाह का हुक्म है, अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप कह दीजिए, ए अल्लाह, ए मुल्क के मालिक, आप जिसको चाहते हैं मुल्क देते हैं और जिससे चाहते हैं मुल्क छीन लेते हैं, जिससे चाहते हैं
जिसको चाहते हैं मुल्क देते हैं और जिससे चाहते हैं मुल्क छीन लेते हैं, और जिसको चाहते हैं आप इज्जत देते हैं और जिसे चाहते हैं जलील कर देते हैं। इज्जत के फैसले अल्लाह के से, जिल्लत के फैसले अल्लाह के से। अल्लाह ताला इज्जत देना चाहे, किसी को इज्जत देना चाहे तो झोपड़ी में रहने वाले को, फटे पुराने कपड़े पहनने वाले को अल्लाह इज्जत दे दे। हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ज़ाहिरी एतबार से इंतहाई फ़क्र की हालत में एक चोगा पहनते थे, दिन को पहनकर अपनी कौम में वहाँ समाया करते थे और रात को आधा बिछा के आधा ओढ़ के सोते थे, एक चोगा के पास एक चोगा, लेकिन एक झोपड़ी में रहते थे। हजरत हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के मौके में शाख माया था, आरीशी का आरीशी मूसा, मेरी झोपड़ी मेरी झोपड़ी, ये झोपड़ी तो हजरत मूसा अला नबी जीना व अलैहिस्सलाम की झोपड़ी की तरह है। झोपड़ी में रहने वाले, एक ही चोगा पहनने वाले, लेकिन अल्लाह ने इज्जत दी, ऐसी इज्जत दी कि दुनिया में भी इज्जत, आखिरत में भी इज्जत। फिरौन के भरे दरबार में अल्लाह ताला जब हुक्म दिया फिरौन की तरफ जाइए, इधर इला फिरौन इन्नहु तगा, फिरौन की तरफ जाइए, बड़ी सरकशी कर दी, बहुत सरकशी कर रहा है। अब जाने से पहले क्या अर्ज किया, قَالَا إِنَّنَا نَخَافُ أَنْ يَفْرُطَ عَلَيْنَا أَوْ أَنْ يَطْغَى، اے اللہ ہمیں اس کا خطرہ ہے، ہم فرعون کے پاس جا رہے ہیں، بڑا ظالم انسان ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ ہمارے ساتھ کوئی ذاتی کر بیٹھے یا کوئی سرکشی کر دے۔ اللہ تعالیٰ کے لئے جواب آیا، قَالَ لَا تَخَافَ إِنَّنِي مَعَكُمَا أَسْمَعُ وَأَرَى، آپ دونوں تشریف لے جائیے، آپ دونوں جائیے اور ڈریے نہیں، فرعون میں کسی قسم کا خوف نہ کھائیے، ڈریے نہیں، یقیناً میں آپ دونوں کے ساتھ ہوں، سن بھی رہا ہوں دیکھ بھی رہا ہوں، جو کچھ فرعون کہے گا میں سن رہا ہوں کیا کہہ رہا ہوں، اب کچھ کرنا چاہے گا تو میں دیکھ رہا ہوں وہ کچھ کر نہیں سکتا۔ اللہ کا ارادہ غالب ہے، بھرے دربار میں جا رہے ہیں، نہتے ہیں، خالی ہاتھ ہیں، حضرت موسیٰ علیہ نبینا وہ علیہ السلام اور ان کے بھائی حضرت ہارون، فرعون کے بھرے دربار میں اس کے ایک آنکھ کے اشارے سے گردنیں اڑا دی جاتی تھیں، اور اب تشریف لے آ رہے ہیں فرعون کی مجال نہیں کہ نقصان پہنچا سکے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ان کی حفاظت کا ہے۔ ہمارے بڑے فرمایا کرتے ہیں، دعائی جب دعوت دیتا ہے، دعائی جب دعوت دیتا ہے، حق بات کی طرف بلاتا ہے، اللہ کی طرف بلاتا ہے، اس کو یقین ہونا چاہیے کہ اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ کی قدرت میرے ساتھ ہے، اللہ کی قدرت میرے ساتھ ہے۔ اور جیسے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں حضرات سے ارشاد فرمایا تھا کہ یقیناً میں تم دونوں کے ساتھ ہوں، سن بھی رہا ہوں دیکھ بھی رہا ہوں، ایسی ہمارے ہر دعوت والے کو یقین ہونا چاہیے کہ جو میں دعوت دے رہا ہوں، جو میں دعوت کی بات کر رہا ہوں، اللہ کی بڑائی کی، اللہ کی صفات کی، اللہ کی عظمت اور اللہ کی قدرت کی بات کر رہا ہوں، اللہ میری اس بات کو سن رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، یقین ہونا چاہیے۔ اور یقینی بات ہے جب دعوت دینے والے اس تصور سے دعوت دیں کہ اللہ تعالیٰ میری بات سن رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، تو اس کی دعوت میں بڑی قوت آ جاتی ہے، بڑی قوت آ جاتی ہے، میں اللہ کی بات کر رہا ہوں اور اللہ میری بات سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ میری بات سن رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ ہمارے بزرگ محمد جمشید صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس پہ ارشاد مایا کرتے تھے، یہ بات سناتے ہوئے ارشاد مایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد مایا حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علی نبینا و علیہ السلام سے، اردو کے الفاظ میں ارشاد مایا، آپ دونوں جائیے، آپ دونوں ڈریے نہیں، یقیناً میں آپ دونوں کے ساتھ ہوں اور میں سن رہا ہوں، فرعون کچھ کہہ کر تو دیکھے، یہ اردو کی بات ہے، فرعون کچھ کہہ کر تو دیکھے، میں سن رہا ہوں، کچھ نہیں کہہ سکتا، اس کی مجال نہیں کہ آپ کے بارے میں کچھ کہہ سکے، اور فرعون کچھ کر کے تو دیکھے، میں دیکھ رہا ہوں، یعنی کچھ نہیں کر سکتا۔ جب میرا ارادہ یہ ہے کہ فرعون نہ کچھ کہہ سکتا ہے آپ لوگوں کے بارے میں اور نہ کچھ نقصان پہنچانے کا کوئی کچھ کر سکتا ہے، تو پھر وہ ہرگز کچھ نہیں کر سکتا۔ چانچہ ایسے ہی ہوا، فرعون بجائے اس کے نعوذ باللہ کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے
अल्लाह का अता फरमाया हुआ मौजजा दिखाया, अपनी लाठी जब जमीन पर डाली और वो सांप बन गई, बड़ा अजदहा बन गया, तेज तेज चलने वाला सांप बन गया। अब फिरौन को ऐसा खौफ, ऐसी दहशत, ऐसी दहशत और ऐसा खौफ कि वो उठ के अपने दरबार छोड़ के भागा अंदर की तरफ। जो दूसरों के कत्ल कराने वाला, दूसरों की गर्दन उड़ाने वाला, आज उसको अपनी अपनी फिक्र पड़ गई और वो दरबार छोड़ के अंदर भाग गया। क्यों? इसलिए कि इन हालात के साथ अल्लाह है। इनके साथ कौन है भाई? इनके साथ अल्लाह है। और जिसके साथ अल्लाह हो, जिस अल्लाह की मदद जिसके साथ हो, उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो ये हमने यकीन बनाना है, इस यकीन की मेहनत करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस इज्तिमा में माशाल्लाह सब पुराने साथी हैं, इसलिए मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ कि हम दावत देने को अपना हिर्ज जान बना लें, अपना ओढ़ना बिछोना बना लें, जीना मरना इस दावत याद कर लें जो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत और जो आपका काम दावत इलल्लाह, इसको अपना हिर्ज जान बना लें, अपने जान के साथ जोड़ लें। कहीं भी हो, कोई वक्त भी हो, किसी किस हाल में भी हो, मैंने दावत देनी है, अल्लाह की तरफ बुलाना है, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना है। आज अल्लाह के बंदे जो लोगों अल्लाह से दूर हो गए हैं, लोग जो अल्लाह से दूर हो गए हैं और अल्लाह के हुक्मों को तोड़ रहे हैं और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों को छोड़ रहे हैं, उनके पास जा जाकर उनका इकराम कर करके, उनकी खुशामद मिलना समाजत कर करके उनको अल्लाह से जोड़ना है। और ये दावत वाला काम ये हमारी जिम्मेदारी है, इस उम्मत के जिम्मे अल्लाह ने लगाया है, अल्लाह ने इस उम्मत के जिम्मे लगाया है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत की बरकत से अल्लाह ने ये दावत वाला काम इस उम्मत के हर फर्द के जिम्मे, हर फर्द के जिम्मे, मर्दों के भी जिम्मे, औरतों के भी जिम्मे। और सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन कलमा पढ़ते ही, कलमा पढ़ते ही, इस्लाम लाते ही दावत देने वाले बन जाते। सहाबा इसको अपना मकसद बना लेते, इसको अपना मकसद बना लेते, माहौल मुआफिक हो या माहौल खिलाफ हो, वो दावत देने वाले होते, अल्लाह की तरफ बुलाने वाले। जो कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ, अब वो दीवाना वार दावत देने वाला, काफी सता रहे हैं, तकलीफें पहुंचा रहे हैं और मार रहे हैं, पीट रहे हैं और तरह तरह से अजियतें पहुंचा रहे हैं, लेकिन वो अपनी दावत को छोड़ते नहीं थे। ऐसा अल्लाह ताला उनको दावत का चस्का अता फरमाते थे, दावत का जायका नसीब माते थे कि दावत को छोड़ते नहीं थे, अल्लाह की तरफ बुलाने में लग जाते। और ये दावत वाला काम तो ऐसा है, हर हर नबी ने दावत दी, हर नबी ने दावत दी और हर मौके पर दावत दी। हजरत यूसुफ अलैहि जिनाब अलैहिस्सलाम जेल में है, जेल में बंद है, जेल के कैदी हैं, जेल के अंदर भी वो अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, या साहिब सिजनी अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अम अल्लाहुल वाहिदुल कहार, ऐ मेरे जेल के दोनों साथियों, ये तो बताओ क्या कई रब, मुतफर्रिक रब जो है वो बेहतर है या एक अल्लाह जो अकेले हैं और गालिब हैं वो बेहतर है? दावत दे रहे हैं आप, जेल के अंदर दावत दे रहे हैं। हजरत मूसा अला नबी गिना अलैहि सलाम जब जादूगरों से मुकाबले का वक्त आया, मैदान में पहुंचे हैं और मैदान में सारे जादूगर खड़े हुए हैं, अब उस मौके पर बड़ा खौफ का मंजर था, इधर अकेले हजरत मूसा अलैहि सलाम हैं और उधर जो है सारे जादूगर, हजारों जादूगर, अब अपने जादू के जोर से, जादू के जोर से डंडों और रस्सियों को सांप दिखाने वाले। पुराने पाक में अल्लाह ताला ने शास माया कि उन्होंने लोगों के आंखों पर जादू कर दिया, लोगों की आंखों पर जादू कर दिया, डंडे जमीन पर फेंके और लोगों को सांप चलते हुए नजर आ रहे थे, हालांकि वो सांप बने नहीं थे, वो डंडे ही थे। रस्सियां जमीन में डाली, रस्सियां जमीन में फेंकी और नजर ये आ रहा कि ये सांप चल रहे हैं, वो सारे डंडे, वो सारी रस्सियां सांप नजर आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने आंखों पर जादू कर दिया था, लोग ये देख रहे थे कि सांप है, हालांकि वो सांप नहीं थे, वो डंडे डंडे ही थे और रस्सियां रस्सियां ही थी। उस मौके पर जब बड़ा सख्त मुकाबला जादूगरों से, हजारों जादूगर दूसरी तरफ हैं और इधर अकेले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हैं, लेकिन उस मौके पर भी, उस खौफ के मौके पर भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उन जादूगरों को दावत देने से नहीं चूके, अपना फर्ज मनसबी वहां भी अदा किया और उन जादूगरों को दावत दी, दावत दी।
ला तफ्तरू अल्लाह कज़िबन, क्या है आयत? उनको दावत दी कि देखो अल्लाह पे झूठ झूठ न मान दो, वही लकुम ला तफ्तरू अल्लाह कज़िबन फयुसहिदकुम बिअज़ाब वक़द ख़ाबा मन इत्तबा। अल्लाह पे झूठ न मान दो, तुम जो झूठ दिखा रहे हो ये सब झूठ फरेब धोखा है, और जो अल्लाह पे बहुतान बांधता है, अल्लाह पे झूठ बांधता है, वो खसारे में नुकसान में चला जाता है। दावत दे रहे, अब वो जादूगर आपकी दावत सुनकर आपस में चुपके चुपके बातें करने लगे। बात तो मूसा की सही है, बात तो मूसा की सही है, हम जो कुछ दिखा रहे हैं सब झूठ है, इसमें कोई हकीकत नहीं है, आपस में बातें कर रहे हैं। वो सब समझ रहे थे, उनको यकीन था कि जो हम कुछ जो कुछ हम जाहिर कर रहे हैं वो सब झूठ है, धोखा है। और अल्लाह ने शाख माया ना कि उन्हें आंखों में जादू कर दिया। अब जादूगर तो समझ रहे थे कि हम तो ये दिखा रहे हैं कि ये सब सांप बन गए, ये रस्सियां सांप बन गई, ये डंडे सांप बन गए, लेकिन सांप को कोई भी नहीं बना, ये सारे डंडे डंडे ही हैं और रस्सियां रस्सियां ही हैं, हमने लोगों की आंखों में जादू कर दिया। अब हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम को अलैहिस्सलाम को अल्लाह का हुक्म हुआ कि आप डंडा जमीन पर डालिए। अब जो डंडा जमीन फेंका वो अजदहा बन गया, और उन सारे सांपों को जो लोग जिनको सांप देख रहे थे लोग उनको निकलना शुरू कर दिया। अब जादूगर ने जब देखा कि झूठ और हक वाज़े हो गया, हक हक है और झूठ बातिल बातिल है, सच सच है और झूठ झूठ है, फौरन जय सजदे पड़ गए और कहने लगे हम तो मूसा हारून के रब पर ईमान लिया। फिरौन को झुठला दिया, फिरौन से कह दिया तू झूठा है, हम भी झूठ दिखा रहे थे, लेकिन मूसा सलाम ने जो जाहिर किया है, जो दिखाया है वो सच है, वो हक है। फिरौन ने कहा अच्छा तुम सब जो है मूसा के साथ मिल गए हो। मैं कह रहा था कि हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम उस मुकाबले के मैदान में भी अपने फर्ज मनसबी से गाफिल नहीं हुए, जादूगरों को दावत दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में दावत दे रहे हैं और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस मुकाबले के उस सख्त वक्त में भी दावत दे रहे हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त दावत की फिक्र में, जब तशरीफ ले जा रहे थे मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा तो रास्ते में कहा, एक सफर में तशरीफ ले जा रहे थे, किसी ने कहा कि दो रास्ते हैं, एक रास्ता मेरा मुख्तसर है लेकिन इसमें दो डाकू रहते हैं, जो इस रास्ते जाते हैं वो उसको लूट लेते हैं, दूसरा रास्ता मेरा लंबा है, आपने साथ माया कि हम इस रास्ते से जाएंगे जिस रास्ते में डाकू रहते हैं। और लमा ये फरमाते हैं कि आपने वो रास्ता इसलिए अख्तियार फरमाया कि वो दो डाकू जो हैं उनके पास तो कोई जाता नहीं, मैं उस जा जाता हूँ उनको दावत दूंगा, शायद अल्लाह ताला उनको हिदायत दे दें और वो कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाए। ऐसे ही हुआ, आप उस रास्ते पर तशरीफ ले गए और जब वो खास मौका आया वो दोनों डाकू आ गए। आपने पूछा तुम्हारा नाम क्या है, उन्होंने कहा नहनु मुहानान, हम दो आदमी वो हैं जिनको लोग जलील समझते हैं, जलील समझते हैं, खुद अपने आप को कह रहे हैं, वो अपने आप को कह रहे हैं। आपने फौरन जवाब दिया बल अंतुमा मुकरमान, नहीं नहीं तुम दो तो बड़े इज्जत वाले हो, हैं हमें भी कोई इज्जत कहने वाला, इज्जत वाला कहने वाला आ गया, ये कौन है जो हमें इज्जत वाला कह रहे हैं, हमको तो हर आदमी जलील समझता है, हम हमारी तो हर एक हाथ करता है, चोर की इज्जत कौन करता है, चोर अगर मिल जाए तो कोई इसको जूते मारता है, कोई चप्पल मारता है, कोई थप्पड़ मारता है, कोई मुक्का और भूसा और कोई दाते वो तो पिट पिट के उसका वो बुरा हाल जाता है उसका। और यहाँ हुजूर साहब माने उन्होंने कहा नहनु मुहानान, हम दोनों तो जिल्लत वाले लोग हैं, इतिहास वाले लोग हैं, आपने साथ माया बल अंतमा मुकरमान, तुम दोनों इज्जत वाले हो। अल्लाह के रसूल के इस इरशाद से उनके दिल मुतासिर हुए, अल्लाह ने हिदायत दे दी। आप तो हर वक्त इसी हिदायत की फिक्र में, और यही अपनी उम्मत को सबक सिखा गए कि देखो एक एक इंसान की फिक्र करना, क़यामत तक आने वाले सारे इंसानों की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर है। एक यहूदी का लड़का हुजूर की खिदमत में आया करता था, चंद दिन नहीं आया, हुजूर ने पूछा भाई वो ये आलीला लड़का, सहाबा ने आसिया कि रसूलल्लाह बीमार है। अब हुजूर को ये ख्याल आया ऐसा ना हो कि उपचारे की मौत आ जाए और कलमा पड़े बगैर दुनिया चला जाए, फौरन उठे
उस यहूदी के घर जाने के लिए उस बच्चे की हिदायत की उम्मीद में, हर वक्त दावत देकर, हवद उम्मत की हिदायत की फिक्र आपको, हवद उम्मत की हिदायत की फिक्र, उसके घर तशरीफ ले गए। वो बच्चा बीमार था और लेटा हुआ था, आप उसके सिरहाने जाके बैठ गए। शफकत के साथ, शफकत और मोहब्बत, हमदर्दी और खैरखाई ने, और बड़े प्यार से उससे कहा, ऐ लड़के तुम ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो। खुशकिस्मत था, उसने अपने बाप की तरफ देखा, बाप ने, बाप के दिल में अल्लाह ने नरमी डाल दी, वरना यहूद तो दुश्मन थे, हुजूर को हर वक्त तकलीफ उठाने की फिक्र में रहते थे। बच्चा खुशकिस्मत था, बाप के दिल में अल्लाह ने नरमी डाल दी। बाप ने कहा, अफ़ अबुल क़ासिम, हुजूर की कुनियत थी अबुल क़ासिम, इसलिए कि आपके साहबजादे का नाम क़ासिम था, अबुल क़ासिम आपकी कुनियत थी। उस यहूदी ने कहा, अफ़ अबुल क़ासिम, कि जो हज़रत अबुल क़ासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, इनकी बात मान लो, इताअत करो। बच्चे ने फौरन कलमा पढ़ लिया, कलमा पढ़ लिया। अब हुजूर उसके पास से उठे और उसके घर से निकल रहे हैं और ज़बान मुबारक पे क्या है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अन्क़ज़हू बी मिनल नार, सब तारीफ अल्लाह के लिए है, सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने इस लड़के को मेरे जरिए से दोज़ख की आग से बचा लिया, दोज़ख की आग से बचा लिया। मेरे मोहतरम भाई दोस्त बुजुर्गों, हर वक्त आपको ये फिक्र, हर वक्त आपको ये गम जी कि मेरी उम्मत दोज़ख की आग से बच जाए, नाकामी से बच जाए। अल्लाह ताला ने शाक माया, फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार वउदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, कि जो दोज़ख से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब। आप तो लोगों को कामयाबी की तरफ बुलाने वाले, जन्नत की तरफ बुलाने वाले, और जो नाकामी की जगह दोज़ख, उससे बचने की दावत देने वाले। दोज़ख से बच जाओ और आमाल करने वाले बन जाओ। आमाल करोगे ईमान के बाद, नेक आमाल करोगे, अल्लाह ताला दोज़ख से बचा लेंगे और जन्नत में जाने वाला बना देंगे। सबसे बड़ी चीज है वो नमाज है, नमाज के पढ़ने वाले बन जाओ, नमाज को कज़ा न करो। जैसे रात को हमारे मौलवी खुर्शीद कह रहे थे कि नमाज तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐसा तोहफा मिला कि मेराज में अल्लाह ताला ने बुलाकर अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 नमाजों का तोहफा अता फरमाया। वो तो वापस आते हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बार बार फरमाने पर आप तशरीफ ले गए, 9 मरतबा तशरीफ ले गए, 50 से 5 नमाजें रह गई। फिर कहा, फिर फरमाया कि आप और जाएं और कम करा लें, मैंने अपनी उम्मत में बहुत तजर्बा किया है, आपकी उम्मत 5 नमाजें पढ़नी भी इसके लिए मुश्किल हो, अब तो मेरे जाते हुए शर्म आई है, शर्म आती है, इतनी मरतबा चला गया हूँ, अब तो 5 रह गई, मेरी उम्मत 5 नमाजें पढ़ ही लेगी। हुजूर को यकीन था अब तो 5 रह गई, 5 नमाजें पढ़नी कौन सी मुश्किल है, मेरी उम्मत तो 5 नमाजें पढ़ ही लेगी। आपको यकीन था कि मेरी उम्मत नमाज ही छोड़ेगी, 5 नमाजें, सिर्फ 5 नमाज। अब अल्लाह की तरफ से ऐलान हुआ कि हमारा फैसला बदला नहीं करता, अब आपकी उम्मत के लिए 5 नमाजें हैं, लेकिन अजर 50 का मिलेगा। पढ़ेंगी 5 नमाजें, आपकी उम्मत पढ़ेगी 5 नमाजें और अजर मिलेगा 50। और नमाज ऐसा कीमती तोहफा, ऐसा बड़ा तोहफा कि आदमी नमाज पढ़कर अल्लाह से लेने वाला बन जाए। आज हमने ये सीखा नहीं। हमारे मोहतरम हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह, जब ये हमारी बैरून जाने वाली जमातें साल की 7 महीने की रैविन आती थी महाना मशरे में, उनका तफक्कुद होता था, तो हाजी साहब बाद माया करते थे कि भाई इन जाने वालों से पूछो, ये साल और 7 माह के लिए जाने का इरादा करके और ये तफक्कुद कराने के लिए आए हैं, इनसे पूछो, इनको नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से अपनी ज़रूरत पूरी करानी आ गई कि नहीं आई। ये नमाज इतना बड़ा अल्लाह से लेने का जरिया है, नमाज इतना बड़ा अल्लाह से लेने का जरिया है कि जब आदमी को जरूरत हो 2 रकत नमाज पढ़े, अल्लाह से ले ले, अल्लाह से मांगे, अल्लाह उसकी जरूरत पूरी फरमा दे। दुश्मन का खतरा हो 2 रकत नमाज पढ़े, दुश्मन का खौफ है, अल्लाह से नमाज पढ़ के मांग रहा है, अल्लाह उसकी हिफाजत, दुश्मन से उसकी हिफाजत।
दुश्मन से उसकी बात, जो जरूरत हो दो गद नमाज पढ़ के अल्लाह से मांगो, जो परेशानी हो दो गद नमाज पढ़ के अल्लाह से मांगो, बीमारी है दो गद नमाज पढ़ के अल्लाह से मांगो। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा मस्जिद नबी में पेट के बल लेटे हुए थे, हुजूर तशरीफ लाए, अबू हुरैरा क्या हुआ? रसूलल्लाह पेट में दर्द हो रहा है। उठ अबू हुरैरा, नमाज पढ़, इसलिए कि नमाज में शिफा है। अबू हुरैरा उठो, नमाज पढ़ो, इसलिए कि नमाज में शिफा है। ऐसा कीमती तोहफा, ऐसा कीमती अमल नमाज पढ़ के अल्लाह से लेने वाले बन जाए। आज हमने ये सीखा नहीं, ये सीखा नहीं, वरना मुसलमान की जिंदगी इतनी आसान, आमाल करता चला जाए, ईमान के बाद नेक अमल करते करते अल्लाह का खास बंदा बन जाए, अल्लाह से लेने वाला बन जाए, और नमाज से मेहनत कर करके ऐसी नमाज बना ले, अपनी नमाज ऐसी बना ले कि दो रकत पढ़ के अल्लाह से फैसले करवा ले, अल्लाह ताला से फैसले करवा ले। और अगर दो रकत नमाज पढ़ के अल्लाह के से फैसला नहीं हुआ, फिर दो रकत नमाज पढ़ ले, फिर कोई जाहिर नहीं हुआ अल्लाह का फैसला, फिर दो रकत नमाज पढ़े। हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उनका एक बाग था, बारिश से सैराब होता था, जो बाग का रखवाला था, जो बाग की रखवाली के रखा हुआ था, वो गुलाम आया और कहा कि हजरत एक अरसे से बारिश नहीं हुई, एक अरसे से बारिश नहीं हुई और आपका बाग सूख रहा है। आया बहुत अच्छा, बाग में तशरीफ लाए, वुजू किया और दो रकत नमाज पढ़ी, वुजू करके दो रकत नमाज पढ़ी, और गुलाम से कहा कि देखो आसमान पे कहीं बादल नजर आ रहा है, दो रकत नमाज पढ़ के दुआ मांगी। गुलाम ने चारों तरफ देखा और कहा कि कोई बादल नजर नहीं आ रहा, माया बहुत अच्छा। फिर खड़े हुए, फिर दो रकत नमाज पढ़ी, फिर दुआ मांगी, फिर गुलाम से कहा कि देखो, उसे फिर देखा और कहा कोई बादल नजर नहीं आ रहा, माया बहुत अच्छा। अब हम जैसा कोई हो तो अव्वल तो दुआ की तरफ तवज्जो नहीं होती, क्या तदबीर करूँ, क्या करूँ, बाग सूख रहा है, पानी के कैसे आदमी, हम तो ये तदबीरें सोचते हैं। और वहाँ क्या था, उस अल्लाह से लो जो मुसब्बिबुल असबाब है, जिसके कब्जे में सब कुछ है, जिसके कब्जे में सब कुछ है। अब तीसरी मरतबा खड़े हो गए और उसके बाद फिर दो रकअत नमाज पढ़ी, फिर दो रकअत नमाज पढ़ी और उसके बाद फिर गुलाम से दुआ मांगी। और गुलाम से कहा अब देखो, देर तक दुआ मांगते रहे, गुलाम ने जिस जब चाहो तो निगाह दौड़ाई, उसने कहा कि वो दूर आसमान के किनारे पर, दूर आसमान के किनारे पर एक छोटा सा बादल है, छोटा सा बादल। और उसने ये भी कहा, छोटा सा बादल है परिंदे के पर के बराबर, परिंदे के पर के बराबर। इशारत माया, बस बस बस, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसी बादल के जरिए हमारी मदद फरमाई। यकीन था, अना इंद ज़न्नी अब्दी भी, मेरा बंदा जैसा मेरे साथ गुमान रखता है, यानी जैसा मेरे साथ यकीन रखता है, मैं उसके साथ वैसे ही मामला करता हूँ। उनका यकीन था अल्लाह देंगे और नमाज के रास्ते से देंगे, यकीन था। अब थोड़ा इंतजार किया, वो बादल आहिस्ता आहिस्ता करीब आता गया, बाग के ऊपर छा गया और बरसना शुरू हो गया। अब अपने गुलाम को अपना घोड़ा दिया कि इस पे सवार होकर जाओ और चाहो तब देख कर आओ कि बारिश कहाँ कहाँ तक हो रही है, बारिश कहाँ कहाँ तक हो रही है। वो गुलाम बहुत जल्दी वापस आ गया, बहुत जल्दी वापस आ गया और आगे उसने कहा, कसम खा के कहा, अल्लाह की कसम खाकर कहा कि जहां जहां तक आपके बाग की हद है वहां वहां तक बारिश है, जहां बाग खत्म बारिश भी खत्म। अल्लाह से मांगा अपने बाग के लिए मांगा, अल्लाह से मांगा अपने बाग के लिए मांगा, अल्लाह ने ताफ माया बाग के लिए ताफ मांग दिया। जैसा यकीन रखेंगे, दावत दे दे के अपने यकीन को बनाएंगे, दावत दे दे के अपने यकीन को बनाएंगे, अल्लाह के हर गैर के यकीन को दिल से पुरश करके साफ करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यकीन को दिल में उतारेंगे, अल्लाह करने वाले हैं, अल्लाह के कब्जे कुदरत में सब कुछ है, अपनी नमाज से मेहनत करें। आज हमने अपनी नमाज पर मेहनत नहीं की, अपने कपड़ों पर मेहनत की, दर्जी के पास जाते हैं ऐसे सीना, आस्तीन ऐसी हो, गरेबान ऐसा हो, इसके चाक कितने बड़े हों, एक चीज समझाते हैं उसको। और नमाज कैसी होनी चाहिए, नमाज में क़याम की हालत में मेरी निगाहें कहाँ होनी चाहिए, और नमाज में रुकू में निगाह कहाँ होनी चाहिए, मेरा रुकू कैसा होना चाहिए कि सर और कमर और सुरीन एक एक सतह पर हो, सर झुका हुआ ना हो, कमर ऊंची उठी हुई ना हो, सर कमर और सुरीन तीनों एक ही सतह पर हो, रुकू कैसा हो,
हुजू का रुकू कैसा था, हुजू का सजदा कैसा था, हुजू का तशहुद कैसा था, अब अपनी नमाज में मेहनत करें। जब हम यकीन अपने दिल का यकीन बनाया, एक अल्लाह पाक की ज़ात आली पर अपने दिल को जमाया, अब यकीन बनाया, अब उस यकीन के साथ अब नमाज पढ़ेंगे, और नमाज की हालत वो माया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, ऐसे नमाज पढ़ो जैसे मुझको नमाज पढ़ते हुए देखते हो। नमाज हूबहू हुजू जैसी नमाज हो। अब ये नमाज पढ़कर अल्लाह से मांगता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को अता फरमा। एक ताबिई है, सहाबी ताबिई, हजरत अबू मुस्लिम खौलानी रहमतुल्लाहि अलैह, सफर में जा रहे हैं, पानी खत्म हो गया। अब अरब के मुल्क में पानी खत्म हो जाए तो फिर अब तो मौत है, वहां तो कोई नहर नहीं, कोई चश्मा नहीं, कोई कुआं नहीं। लेकिन वो ताबिई थे, सहाबा की तबीयत याफ्ता थे, उठे और दो रकअत नमाज पढ़ी और अल्लाह पाक से दुआ मांगनी शुरू की। दुआ मांगते रहे, मांगते रहे, मांगते रहे, उस वक्त तक दुआ खत्म नहीं की जब तक के अपने कानों से जमीन के फटने और उसमें से पानी के उबलने की आवाज न सुनी। यकीन से मांग, अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज पे कादिर है, चाहे तो बादल भेज के बारिश बरसा के उनकी जरूरत पूरी फरमा दे, पानी पहुंचा दे, और चाहे तो जमीन को फाड़ कर उसमें से चश्मा निकाल दे। उनकी नमाज ऐसी थी, नमाज पढ़कर अल्लाह से मांग कर अपनी जरूरत पूरी करवा लिया करते थे, अपनी जरूरत पूरी करवा लिया करते थे। हज़रत अनस ने अल्लाह से मांग कर बादल मंगवा लिया और बादल के जरिए अपने बाप को सैलाब करवा लिया। हज़रत मुस्लिम खौलानी रहमतुल्लाह ताबिई है, नमाज पढ़कर अल्लाह से अपने लिए जमीन से पानी निकलवा लिया। आज भी अल्लाह रब्बुल इज्जत आजमाने वाले हैं, आज भी आजमाने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत में, अल्लाह ताला की सिफात में कोई तब्दीली न आई है न कभी आएगी। लम यज़ल वलन यज़ाल हय्यन क़य्यूमा, हमेशा से हैं, हमेशा रहेंगे, हय्य क़य्यूम रहेंगे। उनके ज़ात में, उनके सिफात में कभी ना कोई तब्दीली आई है और न कभी आएगी। हम बिगड़ गए, हमारा वो मांगना खत्म हो गया, अल्लाह से लेना खत्म हो गया। जब पूरे दीन पर अल्लाह के हुक्म को पूरा करने वाले बन जाएंगे और इस दीन को जिंदा करने की मेहनत करने वाले बन जाएंगे, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी दुआओं को कबूल करें। एक मरतबा हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजाइल तबलीग में हदीस लिखी है, हम पढ़ते थे तालीम में अक्सर, दौलत कदे में तशरीफ लाए हजरत आयशा जनाना के हुजरे में, और आयशा जनाना माती हैं, हमारी अम्मा जान बहुत ज़हीन थी, बहुत समझदार थी माशाल्लाह, चेहरा देख के, सरकार का चेहरा देख के पहचान लिया करती थी। फरमाती हैं चेहरा देख के पहचान लिया कि हुजूर के चेहरे अनवर पे एक खास असर देखा तो समझ गई कोई खास बात पेश आई है, तो खास बात पेश आई है। समझदार लोग चेहरे के उतार चढ़ाव से पहचान लेते हैं इस आदमी को गुस्सा आ रहा है, ये आदमी अपने मामूल की हालत में है। तो फरमाती हैं कि हुजूर के चेहरे अनवर पर एक खास असर देख के मैंने महसूस किया कोई अहम बात पेश आई। हुजूर ने घर में किसी से बात नहीं फरमाई, वुज़ू फरमाकर मस्जिद में तशरीफ ले गए, मिंबर में तशरीफ फरमा हुए। फरमाती हैं कि मैं हुजरे की दीवार से लगकर सुनने के लिए खड़ी हो गई, क्या इशार होता है, इशार खुतबा इशार फरमाया और फरमाया कि लोगों तुम अच्छी बात का हुक्म करते रहो, बुरी बात से रोकते रहो, यानी दावत वाला लोगों को अच्छी बात की तरफ बुलाना और बुरी बात से रोकना, दावत वाला काम करते रहो। अल्लाह जल्ला का इरशाद है कि तुम अच्छी बात का हुक्म करते रहो और बुरी बात से रोकते रहो। इससे पहले यानी अगर तुमने काम न किया जो तुम्हारे जिम्मे लगाया गया है, इस काम को न किया तो ऐसा ना हो कि तुम फिर मुझसे सवाल करो, मैं तुम्हारा सवाल पूरा न करूं, तुम मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल न करूं, और तुम अपने दुश्मनों के खिलाफ मुझसे मदद चाहो और मदद मांगो, मैं तुम्हारी मदद न करूं। बस ये कलिमा परिवाद इशार फरमाए और इन बस से नीचे तशरीफ लिया। जब किसी बात को अहमियत से बताना होता था, जब किसी बात को एहतमाम से बताना मकसूद होता था, तो बस वही बात इशार फरमाई, इसके साथ कोई और बात इशार नहीं फरमाई। तो ये इतनी अहम है कि हुजूर के चेहरे अनवर पे खास असर आ गया, उसकी वजह से मिंबर पे तशरीफ फरमा हुए,
खाली यही बात इशारत फरमाकर मिंबर से नीचे तशरीफ किया है। लोगो अल्लाह जल्ल जलालुहु का इरशाद, जिसको आप इशारत माने कि अल्लाह का इरशाद है, उसको हदीसे कुदसी कहते हैं। तुम अच्छी बात का हुक्म करते रहो, लोगों को अच्छी बात बुलाते रहो और बुरी बात से रोकते रहो, इससे पहले कि तुम मुझसे सवाल करो मैं तुम्हारा सवाल पूरा न करूं, तुम मुझसे दुआ मांगो मैं तुम्हारी दुआ कबूल न करूं, और तुम अपने दुश्मनों के खिलाफ मुझसे मदद मांगो मैं तुम्हारी मदद न करूं। तो दावत वाले काम के साथ अल्लाह की मदद के वादे, दुआ की कबूलियत के वादे, दुआ की कबूलियत के वादे। अब उलमा से पूछ पूछ कर अपनी नमाज को बनाएं, उलमा से पूछ पूछ कर मसाइल मालूम कर करके अपने कारोबार को हुजूर के तरीके पे लाएं, अपने कारोबार को हुजूर के तरीके पे लाएं, अपने घरेलू जिंदगी, घर के अंदर की जिंदगी, घर से बाहर की जिंदगी, एक एक अमल मेरा हुजूर के तरीके के मुताबिक हो, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, हुजूर के तरीके के मुताबिक हो। कारोबार कर रहे हैं, कारोबार कैसे करना चाहिए? बाज दफा थोड़ी सी गलती से आदमी की हलाल कमाई भी हराम बन जाती, थोड़ी सी गलती से तरतीब सही न क्या करने की वजह से हराम कमाई भी हराम बन जाती है, और सही तरीके से करने वाला बन जाए, सही तरीके से कमाई करने वाला बन जाए तो हराम कमाई भी हलाल बन जाती है। तो उलमा से पूछ पूछ कर अपनी कमाइयाँ, अपनी जिंदगी की सारी जरूरतें अल्लाह के हुक्म और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक, ताकि अल्लाह हमसे राजी हो जाए, अल्लाह हमसे राजी हो जाए, हमारा ताल्लुक अल्लाह से जुड़ जाए, फिर अपनी हर जरूरत अल्लाह से मांग के पूरी करने वाले। अपनी नमाज पर मेहनत की, अपने कारोबार पर मेहनत की, अपने बाजारों में मेहनत की, ताकि हमारे बाजार भी मस्जिद का नमूना बन जाए। जैसे मस्जिद में आकर लोग अल्लाह के हुक्म को पूरा करते हैं और हुजूर के तरीके से पूरा करते हैं, ऐसे हमारे बाजार भी अल्लाह के हुक्म के पूरा करने वालों के बाजार हों और हुजूर के तरीकों में चलने वालों के बाजार हों। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बाजार में तशरीफ ले जाते थे और बाजार में चक्कर लगाते थे, अगर किसी अजनबी आदमी को, किसी नए आदमी को बाजार में बैठा हुआ देखते थे, उससे पूछते थे कि तुमने मस्जिद में खरीदो फरोख्त के अहकाम सीख लिए हैं? तुम जो हमारे बाजार में आके बैठ गए हो, तुमने बै और शरा के खरीदो फरोख्त के अहकाम सीख लिए हैं? अगर वो कहता कि नहीं, तो दुर्रा मारते उसको, फरमाते जाओ पहले मस्जिद में जाके अहकाम सीखो फिर हमारे बाजार में आओ। पहले जाकर मस्जिद में जाके खरीदो फरोख्त के अहकाम सीखो। आज हम इसके हमारी इस तरफ तवज्जो ही नहीं है, हमारे इस तरफ ध्यान ही नहीं है कि हम उलमा से पूछें कि मैं कारोबार किस तरह करूं, कारोबार किस तरह करूं कि मेरा कारोबार हलाल तरीके से हो, और जो अल्लाह ताला हलाल माल में बरकत फरमाते हैं, हराम से वो बरकत खत्म हो जाती। एक बाल्टी पानी, पाक साफ पानी है, एक बाल्टी भरी हुई है पाक साफ पानी से, थोड़ा सा पेशाब के चंद कतरे उसमें गिर जाएं, सारी बाल्टी के पानी नापाक हो जाता है। कहीं सूद की रकम ले ली, कहीं रिश्वत ले ली, सारा कारोबार मुतासिर हो गया। थोड़ा सा हराम माल मिल गया, उसने सारे हलाल, वो सारे हलाल को भी ले डूबता है, सारे हलाल से डूबता है। तो अलमा से पूछ पूछ कर अपनी कमाई, अपना कारोबार, अपनी खेती बाड़ी, अपनी मुलाजमत, अपने सारे शुगल जो हैं अल्लाह के हुक्म और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक, और इसी तरह हर हाल में अल्लाह के जिक्र करने वाले बन जाएं। क्या फरमाया? तज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। तुम मेरा जिक्र करो, तुम मुझको याद करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, मैं तुमको याद करूंगा। कितनी बड़ी बात है, हम अल्लाह का जिक्र करें, अल्लाह हमारा जिक्र करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो अल्लाह है, सारी कायनात के रब है, वो हमारा जिक्र करें। अल्लाह अकबर। कहीं बादशाह की मजलिस में, कहीं सदर की महफिल में मेरा नाम आ जाए, अच्छा मेरा नाम वहां लिया गया था, अच्छा मेरा नाम वहां आया था, लो जी बड़ा खुश होता है। सदर की महफिल में जी, वजीर साहब की रहा मजलिस में मेरा नाम भी लिया गया था, बड़ा खुश होता है। और यहाँ पर क्या है? अल्लाह का जिक्र करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरबार में अल्लाह खुद उसका नाम लेके उसको याद करते हैं। वस्कुरूनी अस्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। और तुम मेरा शुक्र अदा करो, अल्लाह की नेमतें ही नेमतें इंसान पर हैं,
सर से लेके पांव तक आदमी के बदन में 360 जोड़ हैं। फरमाया हर जोड़ अल्लाह की नेमत है, इसीलिए जब सुबह को उठता है, जब सुबह को सो के उठता है, हर जोड़ के बदले एक सदका वाजिब है कि अल्लाह ताला ने इसका जोड़ सारे के सारे जोड़ इसको सही सालिम इसको वापस कर दिया। रात को सोने की दुआ क्या है, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहया, अल्लाह आपके नाम लेकर मैं मरता हूँ और जिंदा होता हूँ। यानी ये सोना ये मौत की बहन है कि आदमी सो जाता है, आंखें होती हैं देखता नहीं, कान होते हैं सुनता नहीं, जबान है बोलती नहीं। तो ये जो मौत की बहन नींद थी, सो गया नींद में चला गया, अब जब उठता है दुआ पढ़ता है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहि नुशूर, सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने हमको हमें मौत देने के बाद जिंदा कर दिया। अब ये गोया के इसको जिंदगी नई जिंदगी मिली है। तो ये 360 के 360 जोड़ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको सही सालिम वापस कर दिया, सारे जोड़ महफूज, हर जोड़ के बदले सबका वाजिब। सहाबा आम तौर से गुर्बत फकर की हालत थी, या रसूलल्लाह हर रोज 360 सबके देने की हम में कौन ताकत रखता है। अब इशात माया कि नेकी का हुक्म करना सबका है, बुराई से रोकना सबका है, रास्ते से किसी मुसलमान को जो है मुस्कुरा के देखना सबका है, और रास्ते से कोई तकलीफ दे चीज कांटा वगैरह हटा देना ये भी सबका है। तो सबके और इन सब सड़कों सबकों का बदला बन जाता है चाश्त के वक्त की दो रकत नमाज, चाश्त के वक्त की दो रकत नमाज। हजरत शकी बकी रहमतुल्लाह ने जो चीज़ें बताई थी उसमें शाख माया था कि रोजी की बरकत हमने चाश्त की नमाज में पाई, कब्र की रोशनी तहज्जुद की नमाज में, कब्र की रोशनी तहज्जुद की नमाज में, और रोजी की बरकत चाश्त की नमाज में। तो दो रकत नमाज 360 सदमों का बदला बन जाती है। अल्लाह का जिक्र करने वाले बन जाएं। और सबसे बड़ा जिक्र क्या है, हर हर वक्त के और हर हर मौके के, हर हर वक्त के हर हर मौके के जो मसनून आमाल हैं उनको हम मसनून आमाल को करने वाले बन जाएं। सुबह जब तहज्जुद में वजू उठते थे क्या दुआ पढ़ते थे और क्या अमल करते थे, फजर की नमाज के लिए जब घर से निकलते थे क्या दुआ पढ़ते थे आप, हाँ सब दुआएं लिखी हुई हैं किताबों में, सब चीजें मौजूद हैं, आपका अमल मौजूद है, आपकी दुआ मौजूद है। अपनी उम्मत को आपने बेसहारा नहीं छोड़ा, आज उम्मत ने वो अमाल छोड़ दिए, वो दुआएं छोड़ दी, तरह तरह की मुसीबतों में उम्मत घिर गई। अब लोग बेचारे दुआएं कराने आते हैं कि जी मेरी बच्ची पे जादू का असर हो गया, मुझ पे जिन्नात का असर है, मेरे बेटे पे जिन्नात का असर है, मेरे घर में जो जादू का असर है, बेचारे रोते फिरते हैं। जब मसनून आमाल और मसनून दुआओं का इहतमाम नहीं करेंगे तो मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों फिर शैतानी असरात और जादू के असरात अल्लाह हिफाज़त फरमाए। अब एक देखिए ना, एक दुआ है हजरत काबे अहबार जो यहूदियों के बड़े आलिम थे मुसलमान हो गए थे, वो फरमाते हैं कि अगर मैं ये दुआ न पढ़ रहा होता तो यहूदी जादू के जोर से मुझे गधा बना देते। थोड़ी सी दुआ है, 3-4 जुमले हैं, बहुत बड़ी दुआ नहीं है, 3-4 जुमले हैं, आऊज़ बिवज़िल्लाहिल अज़ीम इस यहाँ से शुरू होती है वो दुआ है। अब जादू का तोड़ क्या है, हमें सिखा दिया कुरान पाक की आयात और हज़रत काबे अहबार वाली दुआ, और भी इसी तरह माल की इबादत। हजरत अबू दर्दा रज़ियल्लाहु अन्हु के पास एक आदमी आया कि हजरत आपके मोहल्ले में आग लग गई, आपका घर जल गया, कि मेरा घर नहीं जला। दूसरा आया, आपका घर जल गया, नहीं जला। तीसरा आया, उसने कहा कि जी मोहल्ले में आग लग गई, सारे घर जल गए, आपके घर के पास आके आग बुझ गई। भैया मुझे यकीन था इसलिए कि मैंने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि जो आदमी इस दुआ को पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उसकी जान माल की हिफाजत फरमाते हैं। आज सुबह को मैंने वो दुआ पढ़ ली थी, जान की हिफाजत, माल की हिफाजत, जी आग से हिफाजत, शहर से जादू से हिफाजत, जिन्नात और दुश्मनों से हिफाजत। एक बुजुर्ग ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने जब इंसानों को पैदा किया तो उस वक्त जमीन में सब जिन्नात रहते थे, जिन्नात जमीन में आबाद थे। जब इंसानों को पैदा किया तो अल्लाह ताला ने जिन्नात को जंगलों में और पहाड़ों में भेज दिया। अब जब इंसान नेक अमल करते हैं
और हुजू वाले तरीके अपनाते हैं जिंदा से महफूज रहते हैं, वरना अगर ये अमाल हुजू वाले नहीं करते, हुजू वाले दुआएं नहीं पढ़ते, फिर जिन्नात शरीर जिन्नात जो हैं वो आते हैं, फिर आके सताते हैं, तकलीफ मचाते हैं। तो कसूर तो अपना है, कसूर अपना है, हुजू वाले अमाल और हुजू वाले तरीके हमने छोड़ दिए, अब हम जो परेशानी आती तो रोते फिरते हैं, अपना कहते खुद करदा रहा इलाज नेस, जो खुद हमने बुरा जो किया है उसका कोई इलाज नहीं। हुजूर क्या सुन्नत आमाल छोड़ दिए, हुजूर की मस्तून दुआओं का अहतमाम न किया, अब कोई तकलीफ आती है तो अपने आप को मलामत करें, अपने आप को मलामत करें। हुजूर ने जो दुआएं इरशाद फरमाई सुबह के वक्त की दुआएं पढ़ो, उन आलिम ने यह फरमाया अब ये जो अहतमाम करना चाहिए हर नमाज के बाद और सोते वक्त आयतुल कुर्सी का अहतमाम जरूरी है। हर फर्ज नमाज के बाद तो आयतुल कुर्सी के बारे में शाख माया कि जो आदमी हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है उसके और जन्नत के जाने में सिर्फ मौत हाइल है, इधर मरा उधर सीधा जन्नत, सिर्फ आयतुल कुर्सी के इत्माम से। और जो इत्माम करेगा अमाल का और दुआओं का, जी माया हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैही तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ये सात दफा सुबह को पढ़ ले, अल्लाह ताला उसकी दिन भर की जरूरतों के अल्लाह ताला जामिन हो जाता, उसकी जरूरतों को अल्लाह पूरा माफ, अल्लाह पूरा माफ। और इससे भी आसान माया की जो आखिरी तीन सूरतें सूरह कुल अल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक व रब्बिन नास, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास, ये तीन सूरतें जो आदमी तीन दफा सुबह को पढ़ लेता है अल्लाह ताला ये तीन सूरतें उसकी हर जरूरत में काफी हो जाती है। दोनों रिवायतें आती हैं, एक रिवायत में तकफी का मिन कुल्ली शैइन और एक रिवायत में यकफी का मिन कुल्ली शैइन, अगर या के साथ है तो अल्लाह तुम्हारे लिए हर चीज से काफी हो जाते हैं, अगर ता के साथ है, दो रिवायतें आती हैं तो उसमें ता के साथ है तो उसका मतलब है कि इन तीन सूरतों का पढ़ना तुम्हारे लिए हर चीज में काफी हो जाएगा। कितना आसान, शरीयत अल्लाह का दीन ऐन फितरत के मुताबिक, उस पर अमल करेंगे, उस पर चलेंगे, हमारी जरूरतें पूरी हो रही हैं, दुश्मनों से हिफाजत हो रही है। हाँ काबे अहबार क्या फरमाते हैं, अगर मैं ये दुआ न पढ़ता, ये दुआ का इत्माम न करता तो यहूदी मुझे जादू के जोर से गधा बना देते। अब दुआएं, दुश्मन से हिफाजत, शरीर जिनों से हिफाजत, जादू से हिफाजत, माल जान महफूज, अब यह अमाल करेंगे इंशाअल्लाह महफूज। और फिर कोई जरूरत पड़ेगी दो रकअत नमाज पढ़ के अल्लाह से रो रो के मांगा, अल्लाह ने जरूरत पूरी फरमा दी। मुसलमान तो ईमान वाला नमाज पढ़ के अल्लाह से लेने वाला, बशर्ते के दीन पर चल रहा हो, पूरे दीन पे अमल कर रहा हो और दीन को जिंदा करने की मेहनत कर रहा हो, अमाल इख्तियार किए हुए तकवे वाला हो। इशाक माया इन तस्बिरु व तत्तकु ला यज़ुरुकुम कैदुहुम शैआ इन्नल्लाह मा यअमलून मुहीत, माने पाक में शाद माया अगर तुम सबर करो, अगर तुम सबर करो और तक्वा इख्तियार करो तो ये जो कुफार और ये बातिल वाले, ये काफिर और मुशरिक और बातिल वाले, इनका मकर, इनके जय मकर और इनकी साजिशें तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। ला यज़ुरुकुम कैदुहुम शैआ, इनका मकर, इनकी साजिशें, अगर तुमने सबर किया, कोई तकलीफ आई इसमें सबर करो, अल्लाह को राजी करने के जज्बे से, जो सबर करता है अल्लाह उसके साथ हो जाते हैं, सबर करने वाले के साथ अल्लाह होते हैं। अगर तुम सबर करोगे और तकवा इख्तियार करोगे, तस्बिरु व तत्तकु, हमारा रास्ता तो ये है, दुश्मनों की इबादत के लिए आमाद है, मैं ला यज़ुरुकुम कैदुहुम शैआ, इनके मकर, इनकी साजिशें तुमको कुछ थोड़ा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लाए जुर्कुम, अगर खाली लाए जुर्कुम फरमाते तभी बात पूरी थी कि तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, लेकिन माया शैआ, बिल्कुल भी मामूली से भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो जो हिफाजत के रास्ते हैं वो हम इख्तियार करें, आमाल करें, सबर करें और तकवा इख्तियार करें, आमाल करें, हुजू वाले आमाल अपनी जिंदगी को लाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी दुश्मनों से, जान शरीर जिन्नात से, जादू से और हर गलत चीज से अल्लाह हमारी बात, और अल्लाह की बात काफ़ी है, अल्लाह की बात काफ़ी है, जब अल्लाह बात फरमाते हैं तो कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। बाकी इतनी बात ज़रूर है, इतनी बात ज़रूर है
कि असबाब इख्तियार करने से कोई रोकता नहीं, असबाब के इख्तियार करने हैं यकीन अल्लाह से रखना है। अब छोटी सी बात मुझे याद आ गई इसी पर, हिफाजत के ऊपर, कि हमारे साथियों ने, हमारे जो 18 हलके हैं उन सबको ये दरख्वास्त की थी, उन सबको ये पैगाम भेजा था कि जितने साथी भी इज्तम में आए वो मेहरबानी फरमा कर हर वक्त इज्तम में वो मुंह पर पट्टी सी जो होती है जिसको मास्क कहते हैं वो पहने रहे। मैं जो यहाँ पर आया मिंबर पे, मैंने मजमे को देखा तो इक्का दुक्का पहने हुए थे। हमारी जो इदारे वालों से जो बात हुई थी वो इज्तम की इजाज़त नहीं दे रहे थे, इतना बड़ा मजमा जमा होगा और ये खतरा है कि बीमारी न फैल जाए। हमारा तो यकीन है कि हमारी अल्लाह के हुक्म से आती है और दूर भी अल्लाह के हुक्म से होती है, लेकिन भाइयों असबाब भी हुजूर ने इख्तियार फरमाए हैं, ये कोई मना नहीं है, ये कोई तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। जैसे हमारे मशूरा वालों ने, हमारे मशरे वालों ने आप की खिदमत में आपके मशरे वालों को अर्ज किया था कि अपने साथियों को इज्तम में आने वालों से कहें कि फासले से बैठें, जो उनसे हमारे मामला तय हुआ था उन्होंने ये साफ कहा था कि हमें यकीन है कि तबलीग वाले जो हम कहेंगे ये मान लेंगे, ये मानने वाले लोग हैं। तीन बातें उन्होंने कही थी इदारे वालों ने, हमारे जो इदारे वाले देखभाल करने वाले, उन्होंने कहा था एक तो अपने मजमे से कहें कि ये मास्क पहन के रखे मजमे में, दूसरा ये कि मिल मिल के ना बैठें। इसीलिए आप सबको मालूम है कि तरकीब बनाई थी कि 12-12 की जमात आए और जहाँ पर 24 की जगह है वहाँ 12 ठहरे, दो जमातों के ठहरने की जगह है वहाँ एक जमात ठहरे ताकि फासले से हो। और इसी तरह किसी बात ये थी कि बिखर बिखर के रहें, मिल मिल के ना हो। इसीलिए बात हमारी मशवरे में आई थी कि नमाज तो इकट्ठे पढ़ेंगे लेकिन फिर जरा अलग अलग होकर बैठेंगे। तो मेरी दरख्वास्त ये है आप रात इसका इहतमाम फरमाएं कि इज्तिमा गाह में वो पट्टी लगाकर मास्क पहन के रहे। हमने इंशाल्लाह आइंदा भी इज्तिमा करने हैं, आइंदा भी हमने जोड़ करने हैं और सारा मजमा हमारा जमा होगा। अगर हम इस वक्त इज्तिमा नहीं करेंगे तो किस मुंह से हम उनसे कहेंगे जी हमें हम इज्तिमा करना चाहते हैं, वो कहेंगे इज्तिमा नहीं करो, हम इज्तिमा करेंगे जी, मजमा जमा होता है, दीन की बात सुनते हैं और इससे बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह, लोगों में दीन पर चलने का जज्बा पैदा होगा, लोगों में से बुराइयाँ ख़त्म होंगी, नेकियाँ वजूद में आएंगी। हम कैसे कह सकते हैं उनसे, वो कहेंगे आपका इज्तिमा हुआ और आपके इज्तिमा में आने वालों ने हमारी बात को तो अमल नहीं किया। इसलिए दरख्वास्त ये है मिल मिल के ना बैठें, अलग अलग होके बैठें और बिखर के रहें और मास्क ला के रखें हर वक्त। हाँ नमाज पढ़नी हो तो उसमें गुंजाइश है कि बाज़ार नमाज पढ़ने में दिक्कत होती है, नमाज जिससे पहले भी लगाया हुआ हो नमाज इसका अहतमाम फरमा लें, दरख्वास्त है अफराद से। जैसे हमारा उनसे मुआहदा हुआ था, हमारे जो अपने शूरा वाले इंतजाम करने वाले हैं बड़े उन्होंने ज़ोर से बात कही थी कि इंशाअल्लाह, और ख़ुद उन्होंने कहा, उनकी आपस में मुशावरत हुई आपस में इदारे वालों की, उन सब ने कहा कि नहीं इनके इज्तिमा की इजाज़त दीजिए, इसलिए कि तबलीग वाले मानने वाले लोग हैं, जो हम इनसे कहेंगे ये मानेंगे। दरख्वास्त ये कि उनके एतमाद को ठेस ना पहुँचाइए आप, करेंगे ना भाई तमाम इंशाअल्लाह। खैर अर्ज कर रहा था कि मुसलमानों में ऐसा माहौल बन जाए कि एक दूसरे पर इशार करने वाले, एक दूसरे का इकराम करने वाले, जैसे सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन का माहौल था, खुद भूखे रहकर वयूसिरूना अला अन्फुसिहिम वलव काना बिहिम ख़सासा, कि अपने ऊपर दूसरों को तरजीह देते थे चाहे खुद उनको भूख हो चाहे उनको खुद जरूरत हो, अपनी जरूरत दबा कर दूसरों की जरूरतों को पूरा फरमाया करते थे। हमारा ईमान वालों का, मुसलमानों का माशरा माहौल ऐसा होना चाहिए। हमारा कौन सा शहर है, हमारा कौन सा गांव है जिसको हम कह सकते हैं कि ये पूरा यहाँ पर दीन जिंदा है, यहाँ के हर मुसलमान पूरे दीन पर चलने वाला है, कौन सा माशरा, कौन सा गांव? हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुल्क इस्लामी मुल्क है, हम मुसलमान हैं, ईमान वाले हैं, लेकिन हम नहीं कह सकते सहाबा की तरह। सहाबा माया करते थे काफिरों से कूनू मिसलना, हमारे जैसे हो जाओ। उनकी अमली जिंदगी सर से लेके पांव तक पूरी दीन के मुताबिक, पूरी शरीयत के मुताबिक।
और वो ब्रह्मलोक माया करते थे कि हमारी जिंदगी देख लो, हमारी जिंदगी देख लो। हमारी जमात गई थी फ्रांस के मुल्क में, पुरानी बात है, वहाँ एक पादरी आए जो बड़े गिरजे के पादरी थे, जिनके कई पादरी कई गिरजे उनकी उसमें देखभाल में थे, उसके बड़े थे वो। और जमात से आकर कहा कि मैं 4 साल से कुरान पाक और इसी तरह इस्लामी किताबों का मुताला कर रहा था और मैं दिल से यकीन कर चुका था कि दुनिया में इस वक्त हक मजहब कोई है तो इस्लाम है। हालांकि वो नसानियत के पादरी थे, बड़े थे और कई गिरजों के जिम्मेदार, लेकिन जब मैं किताबों को बंद करके बाहर देखता था तो मुसलमानों में वो जिंदगी मुझे नजर नहीं आती। आपकी जमात आई तो मैं चुपके चुपके 3 दिन से आपके पास आ रहा हूँ, आपको नहीं पता, मैंने आपकी हर चीज़ को देखा, आपके मिल के बैठ के खाने को देखा, आपके आपस में सोने को देखा, आपके आपस में एक दूसरे के साथ सलूक को देखा, तो मुझे वो इस्लाम की झलक नजर आई, आज मैं कलमा पढ़ के मुसलमान था। सहाबा का ये हाल था, सहाबा पूरे दिन पर चलने वाले, सहाबा पूरे दिन पर चलने वाले, वो दीन को छोड़ते नहीं थे, हर हाल में दीन पर अमल करने वाले। अब बर्मनक माया कहते थे कूनु मिसलना, हमारे जैसे हो जाओ, हम ऐसी मेहनत करें, हम ऐसी मेहनत करें कि हमारी मस्जिदों का माहौल, हमारे घरों का माहौल, हमारे बाजारों का माहौल, हमारी अदालतों का, हमारे अस्पतालों का, जी यानी सहाबा के बाजार उनकी मस्जिदों की तरफ, सहाबा के बाजार उनकी मस्जिदों की तरफ, जैसे मस्जिद में सहाबा के दिलों में अल्लाह का खौफ होता था, अल्लाह का खौफ होता था और अल्लाह के हुक्मों पे चलने वाले, अल्लाह का हुक्म और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, जैसे मस्जिद में चलते थे इस पर, ऐसे ही बाजार में भी अल्लाह के हुक्मों पर और प्यारे नबी के तरीकों पर। हमारा मुआशरा ऐसा होना चाहिए, एक दूसरे के साथ हमदर्दी, ये ना हो कि दुकान के बाहर एक आदमी खड़ा किया हुआ है, आपा यहाँ जाओ, बाजी यहाँ आओ, यहाँ बहुत अच्छी चीजें हैं, बहुत नई वैरायटी, पता क्या क्या अल्फाज बोलते हैं, दूसरे दुकानदार से खींच के अपने बदल। और पहले क्या होता था, जब इस्लामी मुआशरा था, वो गैर मुस्लिम आए देखने के लिए और जाके उनसे कहा कि हमें ये चीज़ें चाहिए, सब चीज़ें बता दी, इसकी कीमत, इसकी कीमत, और जब उसके बाद जब वो कि अच्छा भाई चीज़ें निकाल दो, मेरी एक दरख्वास्त है, दुकानदार ने कहा, वो क्या है, कहने लगे यही सारी चीज़ें इसी कीमत पर मेरे बराबर दुकानदार के पास भी हैं, मेहरबानी करके आप उससे ले लें। भाई क्यों, हम तुम्हारे पास आए हैं, तुमसे हमने सौदा किया है, तुमसे भावताव किया है, तुमसे लेंगे हम, ये नहीं, हम मैं मुसलमान हूँ, हम सब मुसलमान हैं, मैं देख रहा हूँ कि मेरी दाद बिकी हुई है, मेरे पास ग्राहक आए हैं, मेरे भाई के पास कोई ग्राहक नहीं आया, आप उससे ले लेंगे तो उसका फ़ायदा हो जाएगा। ये मुआशरा था, अपने भाइयों की हमदर्दी कि मेरी बिक्री तो आज हो गई है, मुझे इतना नफा मिल गया है, मेरे भाई के पास कोई ग्राहक नहीं आया, इन ग्राहक को वहाँ भेज दूँ ताकि उनको भी नफा मिल जाए। मुसलमान तो ये होते हैं, मुसलमान ये होते हैं। अब इनकी बात पूरी कर लूँ, ये बात छुड़ गई, ये दो आदमी गैर मुस्लिमों ने भेजे थे इनके बड़ों ने कि मुसलमान थोड़े से होते हैं और इनकी कोई ऐसी महारत भी नहीं होती, हमारे बड़े बड़े माहिर फौजियों पर ये गालिब आ जाते हैं, हर जगह मुसलमान छा रहे हैं, इनके अंदर है क्या। जब ये दाखिल हुए, सराय ढूंढ रहे थे, सराय में पहुँचे, बातचीत कर ली और उसके बाद सराय में सामान रखा। अब खाने के लिए जब बातचीत की, खाना मंगवा लिया, खाना खा लिया, पैसे देने लगे तो उसने कहा कि जी आपके 3 दिन के पैसे तो मेरे पास आ गए। भाई कैसे, हमें यहाँ कोई जानता नहीं, नहीं जब आप यहाँ शहर में दाखिल हुए थे और सराय ढूंढ रहे थे तो ये सराय आपने पसंद कर ली, उसके करीब मेरे खाने की दुकान थी, एक रईस ने आपको देखा, उसने कहा कि ये नौवारिद है, बाहर से कहीं से आए हैं और मुझे 3 दिन के खाने के पैसे आप दोनों के दे दिए हैं, आप हमारे 3 दिन के मेहमान हैं, आपको कोई पैसे देने की, जो खाना चाहे आप खा लें, आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं, 3 दिन के बाद ठहरेंगे तो फिर आपको देखेंगे। वो हैरान रह गए, ऐसे अखलाक इनके। अब बाजार में गए तो वहाँ ये हुआ, बाजार में गए तो वहाँ ये हुआ। और इस तरह का बात अर्ज में कर रहा था, हमारा मुआशरा तो ऐसा होना चाहिए कि जिसके मुसलमानों के हर अमल से दीन नजर आए, हुजूर की सुन्नत, हुजूर की जिंदगी। कभी कारोबार में झूठ नहीं बोलता मुसलमान, झूठ से कारोबार की बरकत खत्म हो जाती, झूठ से कारोबार की बरकत खत्म हो जाती। माया ताजिर, सच्चा ताजिर
अमानत झूठ नहीं बोलता, सच बोलता है। अगर किसी उसके उसके माल में, उसके कपड़ों, उसके चीज में नक्स है तो ग्राहक से कहता है ये देखो ये नक्स वाली चीज है इसलिए इसकी कीमत कम है, और ये बेनक्स, ये बेहैब चीज है, ये सही है इसलिए इसकी कीमत ज्यादा है। अब जो आपने लेना ले लो, ये नक्स वाली लेनी है तो इसकी कीमत कम है, और ये लेनी है तो इसकी कीमत ज्यादा है। झूठ नहीं बोलता, अत्ताजिर सदूकुल अमीन, सच्चा ताजिर, सच बोलने वाला, अमानतदार किसके साथ होगा कब क़यामत के दिन? शहीदों के साथ, नेक लोगों के साथ, अम्बिया अलैहिस्सलाम का उसका। अब ये इनकी तजारत भी इनकी आखिर बना रही है, खेती बाड़ी कर रहा है उसमें अल्लाह के हुक्म को देख रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को देख रहा है। अब खेती करते हुए अल्लाह का जिक्र कर रहा है, कोई गलत चीज में नहीं कर रहा, कोई हराम पैसा उसमें शामिल नहीं कर रहा, बीज लेने किया हलाल पैसे से बीज लेके आ रहा है, और फिर जब वो फसल हो जाती है तो उसका उशर निकालता है। वातु हक्कहु यौम हसादी, जिस दिन खेत काटो उसी दिन अल्लाह का हक उसमें निकाल लो, उशर निकाल लिया। अब ये खेती इसका हर जो कहते हैं अगर कोई परिंदा कोई जानवर से खेती में से खा लेगा इसको सख्त सवाब मिले, और ये खेती जब तक खड़ी रहेगी और ये अल्लाह का जिक्र करेगी खेती वाले को इसका सवाब मिले। अब ये हमारे बाजार, हमारी खेतियां, हमारे हर शोबे जिंदगी हमें आखिरत अल्लाह से आखिरत बनाने वाली और दीन पर चलकर अल्लाह को राजी करने वाली। मुसलमानों का माशरा, मुसलमानों की जिंदगी दीन के मुताबिक, अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक, और एक एक मुसलमान ये कह सकता है कि मेरी जिंदगी देख लो, मेरी घरेलू जिंदगी देख लो, घर से बाहर की जिंदगी देख लो। आज तो हमसे पूछे कि जी तकवा क्या है, कि जब कहेंगे तकवे की तारीफ फला मुसन्निफ ने बड़ी अच्छी तारीफ की, उन्होंने ये लिखा है, फला बुजुर्ग ने ये लिखा है, फला सहाबी ने तकवे की तारीफ में ये फरमाया है, और सहाबा तकवे के अमली नमूना थे, सहाबा तवक्कुल के अमली नमूना थे, सहाबा इफ्फत और पाकदामनी के अमली नमूना थे, सहाबा इफ्फत और पाकदामनी के अमली नमूना थे, तवक्कुल के अमली नमूना थे, तकवा और तहारत के अमली नमूना थे। उनका उनके जिंदगी में, उनके जिस्म में, उनकी रूह में, जिस्म के बाल बाल में अल्लाह के हुक्म और प्यारे नबी के तरीके पैवस्त थे, उनके बाल बाल से इस्लाम झलकता था। फिर गैर मुस्लिम उनकी जिंदगी को देखकर कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाते थे। मेरे मोहतरम भाई दोस्त बुजुर्गों, हम ऐसी मेहनत करें कि हमारा मुआशरा इस्लामी मुआशरा बन जाए, एक दूसरे की हमदर्दी, एक दूसरे की खैरख्वाही, एक दूसरे पर ईसार जी, एक दूसरे पर ईसार। वो तो मरते मरते अपनी प्यास दबाकर अपने भाई को अपने ऊपर तरजीह देते थे, उसको पिला दो, हालांकि सख्त प्यासे हैं। मशहूर वाकया है, तीनों शहीद हो गए, तीसरे तो पानी पहुंचने पहले शहीद हो गए, पहले ने पानी नहीं पिया, दूसरे ने पानी नहीं पिया, अपने भाई की तरफ मुतवज्जे कर दिया, उसको पहले पिला, ऐसा उनके अंदर रच बस गया था इस्लाम ऐसा रच बस गया था। मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, हमारे मामलात इस्लामी मामलात, हमारा मुआशरा इस्लामी मुआशरा कब जिंदा होगा? ये मुआशरा हमारे पुराने के अंदर भी जिंदा ना हुआ तो कब जिंदा होगा? जो पुराने जिन्होंने वक्त लगा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह वक्त लगा लिया, और अपनी आंखों से अल्लाह की मददों को देख लिया, कैसे अल्लाह ने उनके खर्चों में बरकत दी, अल्लाह के रास्ते में निकले, अल्लाह ने खर्च में कैसे बरकत दी, अपनी आंखों से देखा, सब कुछ देखकर भी फिर अपने कारोबार में आके झूठ बोल देते हैं, अपने कारोबार में आके मामला खराब कर देते हैं, जिसके पैसे दे रहे उसको दे नहीं रहे, बताइए कितने नुकसान की बात है। अल्लाह तो देख रहे हैं, पाया कि जो आदमी किसी से कर्ज ले, मिसाल के तौर पर कर्ज ले, और उसका देने का इरादा हो, पक्का इरादा हो, अल्लाह ताला उसके लिए कर्ज के अदा करने का इंतजाम कर देते, खास तौर से अगर दीन के लिए अल्लाह के रास्ते में निकलने के लिए जो कर्ज लेता है उसका पक्का इरादा है कि मैं कर्ज ले रहा हूं, लेकिन जब तश्कील से वापस आऊंगा आते ही जल्द से जल्द मैं कर्ज अदा कर दूंगा, अल्लाह ताला गैब से उसके लिए उसके कर्जे के अदा करने का इंतजाम करते हैं।
हमारा मुआशरा, हमारे मामला, हमारे रहन सहन, पड़ोसी की क्या हुकूक है, कारोबार कर रहा हूँ तो कारोबार में जो पड़ोसी दुकानदार है उसकी क्या हुकूक है। हर हक वाले को उसका हक दो। मुझसे मरने के बाद ये नहीं पूछा जाएगा क़यामत के मैदान में कि तुम्हारा हक किसी ने अदा किया कि नहीं किया। मुझसे ये पूछा जाएगा कि तुम्हारे जिम्मे जो हक थे वो तुमने अदा किए कि नहीं। आते कुल्लज़ी हक़्न हक़्क़ा अमया ज़ुन्नु बिल मुमिनीना खैरा वत्तहिमु अनफुसकुम। मोमिनीन के बारे में अच्छा गुमान रखो, बदगुमानी नहीं, हमेशा अच्छा गुमान। मोमिनीन के बारे में अच्छा गुमान रखो और अपने आप को मुत्तहम करो, मेरी गलती, मेरा कसूर। अब मुसलमान भाई के बारे में अच्छा गुमान रखो। नहीं नहीं, वैसे नहीं कह सकता, वो झूठ नहीं बोल सकता। आपको सुनने में कुछ थोड़ी कमी हो गई, वो झूठ नहीं बोल सकता। मेरे सुनने में गलती हुई, वो झूठ नहीं बोल सकता। हमारा मुसलमान भाई है, अपने आप को मुत्तहम करो, मोमिनीन के बारे में अच्छा गुमान रखो। तो क्या माया सिल मन कताक वाफू अमन जलमत व अहसिन इला मन असा। अखलाक सिखा कर गए, जिंदगी देकर गए, जिंदगी देकर गए। जो तुमसे तोड़े तुम उसे जोड़ो। आज तो ऐसे कुछ जैसे कुछ देता अगले का बदला नहीं, नहीं वो तुम्हारे साथ बुरा सलूक कर रहा है, तुमसे तोड़ रहा है, तुम उसे जोड़ो। और जो तुम पे जुल्म कर रहा है उसको माफ कर दो, अल्लाह के लिए माफ कर दो। वाफू अमन जलमत। और तीसरी बात इससे भी सख्त, वो क्या कि जो तुम्हारे साथ बुरा सलूक कर रहा है तुम उसके साथ अच्छा सलूक करो। ये इस्लामी मुआशरा। हम कहाँ चले गए इस्लामी मुआशरे से, हम कितनी दूर चले गए, मामलात में इतना पीछे क्यों रह गए हम? क्या गैर मुस्लिमों को देखकर उनके देख को चलने वाले बन गए हम? जैसे गैर मुस्लिम कारोबार कर रहे हैं वैसे हम भी कर रहे हैं, जैसे गैर मुस्लिम बातिल वाले अपने कारोबार को चमकाने की कोशिश करते हैं ऐसे हम भी कर रहे हैं, तो हमें उनमें क्या फर्क हुआ? नहीं, मुसलमान तो इस्लाम को देख के चलता है, मुसलमान सुन्नत को देख के चलता है, चाहे उसका नुकसान हो जाए। क्या उसका नुकसान? नमाज का वक्त आ गया, अजान हो गई, अब मैं सौदा नहीं बेचूंगा, अब तो अल्लाह के मुनादी ने आवाज दे दी, अल्लाह के मुनादी ने बुला दिया, अब मैंने कारोबार नहीं करना। आपकी मर्जी है भाई, अजान हो गई है, नमाज का वक्त करीब है, मैं आपकी दुकान बंद करके मस्जिद जा रहा हूँ, चाहे तो आप भी मेरे साथ नमाज के लिए चलिए, अच्छा तो ये कि आप भी नमाज पढ़ लीजिए। और अगर आपको कोई जल्दी है या आपने कोई आपका रेल का वक्त है, जहाज का वक्त है, कोई बात नहीं, आप किसी और से ले लीजिए, मैं आपको देने से अब माजूर हूँ। अब उसको नजर आ रहा है कि मेरा नुकसान हो रहा है, इनको मैं सामान बेचूंगा इतना नफा हो जाएगा, मुझे इस नफे की परवाह नहीं। नफा देने वाले और रोजी देने वाले तो कौन है भाई? रोजी देने वाले तो अल्लाह है। इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाकु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। यकीनन अल्लाह ही रोजी देने वाले हैं। यकीन फिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून। आसमानों में तुम्हारी रोजी है और जिसका तुमसे वादा किया, रोजी तो वहां से आती है। जब मैं अल्लाह के हुक्मों को पूरा करूंगा और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे चलूंगा, अल्लाह ताला मुझे गैब से रोजी अता फरमाएंगे, गैब से रोजी अता फरमाएंगे। आमाल मेरे, मामला सही हो, मेरे माशरत सही हो, रहन सहन सही हो, हर हक वाले का हक दे रहा हूँ, अल्लाह बुज़ुर्ग गैब से। हजरत मिक़दार रज़ियल्लाहु अन्हु जरूरत पूरी करने के लिए तशरीफ ले गए, बैठे ही थे तो बिल में से चूहा निकला, लाके एक दीनार अशरफी सोने की अशरफी लाके डाल दी। क्या है? मामला ठीक, माशरत ठीक, सुन्नत पे अमल करने वाले, अल्लाह गैब से रोजी अता फरमाए। 13 अशरफियां एक एक करके लाकर उसने डाल दी, आखिर में लाल रंग की थैली जिसमें आखिरी अशरफी थी वो भी खींचते हुए लाया जाकर डाल दी कि जो कुछ मेरे पास सरमाया था सब दे दिया। सब अशरफी उठाकर थैली में डाली, हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए। हुजूर ने पूछा, तुमने बिल में हाथ डाल के देखा था इसमें को खजा? मुझे क्या पता, मैं तो तकाजा पूरा करने के लिए बैठा था। उलमा फरमाते हैं कि हुजूर ने इसलिए पूछा था, कोई आदमी अगर खुद कोशिश करके कहीं से माल मिल जाए, कोई खजाना मिल जाए, तो उसका कुछ हिस्सा बैतुल माल में जमा कराना होता है, वो मसला बताना चाह रहे थे आप। लेकिन जब इन्होंने कुछ नहीं किया, ना इन्होंने तलाश किया, तो बगैर मिन हैथु ला यहतसिब, जहां से उनको वहम गुमान भी नहीं था, अल्लाह ताला ने वहां से उनको अता फरमा दिया। माया ये माल तुम्हारे लिए हलाल है, अल्लाह ने वो रोजी तुमको दी है जो तक़वे पे अता फरमा दी।
قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب, کہ جو آدمی اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے ہر تنگی سے اللہ راستہ نکالتے ہیں. آج کاروباری پریشانیاں آتی ہیں, کاروباری مشکلات آتی ہیں, کیا فرمایا؟ تقوی اختیار کرو, ہر تنگی سے اللہ راستہ نکالے. ہم راستے ڈھونڈتے ہیں, اس طرح میں بہانہ بنا لوں گا, اس طرح میں اس کو چکر دے دوں گا, اس طرح کر لوں گا, میرا کام بن جائے گا. نہیں نہیں نہیں, تقوی اختیار کرو, اللہ تمہارے لیے ہر تنگی سے راستہ نکالیں گے. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اللہ پاک روزی عطا فرماتے ہیں وہاں سے جہاں سے وہم و گمان نہیں. آپ سب پرانے حضرات ہیں, وقت گائے میں اجتماع میں بلائے ہی انہی کو ہے. درخواست یہ ہے اپنے معاملات, اپنی معاشرت, اپنا رہن سہن اور اپنے ساری زندگی اسلامی معاشرہ ہونا, اسلامی طریقے کے مطابق پوری زندگی اسلامی طریقے کے مطابق, ہمارے دن اسلام کے اوپر چلتے ہوئے, ہماری راتیں اسلام کے ساتھ گزریں, تاکہ کل جب ہماری موت آئے, کل جب ہماری موت آئے اللہ کے سامنے ہم سلوک روح ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سلوک ہوں. دنیا والوں کے لیے نہیں, اپنے کاروبار کے لیے نہیں, اللہ کے لیے, اللہ کے لیے, ایسے لوگوں کے لیے, ایسے لوگوں کے لیے جب موت آئے گی تو یہ کہا جائے گا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. زندگی ایسی گزار کر آئے جس سے اللہ خوش ہو گئے, اللہ راضی ہو گئے, اب موت کے کیا کہا جائے گا؟ اے نفس مطمئنہ, اے نفس مطمئنہ, مطمئن نفس, اطمینان والا نفس, جی اپنے رب کی طرف چلیے, آپ بھی خوش ہیں, اللہ نے آپ کو خوش کر دیا, تو میرے بندوں میں چلے جا اور میں جنت میں چلے جا, جنت کا فیصلہ ہو جائے گا. اصل کامیابی تو یہ ہے, چار پیسے کما لیے جھوٹ بول کر, سود لے کر, رشوت لے کر, یہ تو تباہی لانے والا ہے, یہ مال تباہی لانے والا ہے. مایا حلال مال میں اگر تھوڑا سا حرام مل جاتا ہے, یہ حرام حلال کو لے ڈوبتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ بڑا کمال کر لیا میں نے, جھوٹ بول کے میں نے زیادہ لے لیا, جی سود لے کے زیادہ لے لیا, رشوت لے کے زیادہ لے لیا. ارے افسوس, سد افسوس, تو نے زیادہ نہیں لیا, اپنے جو حلال مال تھا اس کو بھی تباہ کر دیا, وہ بھی اپنے لیے مصیبت بنا لیا. تم نے پاک صاف پانی میں چند قطرے پیشاب پہ ڈال کر سب کو ناپاک کر دیا, تھوڑا سا مال حرام کا ملا کر حلال مال کو بھی تو نے جو ہے تباہ کر دیا. اپنے اللہ کو راضی کرنے کے جذبے سے ہمارا ہر عمل اللہ کو راضی کرنے والا, کوئی جذبہ نہیں, لوگوں کو دکھانا نہیں, یہ میرے میرے اللہ کا معاملہ ہے. کسی غریب پہ ہم کسی غریب پہ احسان کر رہا ہوں, کسی غریب کو اس کی ضرورت پوری کر رہا ہوں اللہ کے لیے. مایا ایسے خرچ کرو, دائیں ہاتھ سے خرچ کرو, بائیں ہاتھ کو پتہ نہ, اپنے ہاتھ کو پتہ نہ چلے, وہ دوسرے انسان کو کیسے پتہ چلے. اللہ کا معاملہ ہے, اللہ کی راہ میں خرچ کیا, مایا ایک دو گے دس ملیں گے. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيرا, کون ہے جو اللہ کو قرض دیتا ہے, اللہ کی راہ میں قرض کر رہا ہے, اللہ کو قرض کون دیتا ہے, اللہ کو قرض کی کیا ضرورت. لیکن یہ اس کو قرض سے تعبیر مایا, قرض سے اشارت مایا, کہ تم جو اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہو, اللہ کے بندوں پہ خرچ کر رہے ہو, یتیموں مسکینوں بیواؤں پہ خرچ کر رہے ہو, ضرورت مندوں پہ خرچ کر رہے ہو. کوئی غریب بیچاری عورت ہے, اس کی بیٹی جوان ہے, اس کے پاس انتظام نہیں ہے اس کی شادی کرنے کا, آپ نے خاموشی سے اس کی شادی کا بندوبست کر دیا, رشتہ ہے لیکن انتظام نہیں ہے, اور بچی ہے وہ گھر میں بیٹھی ہوئی ہے, ماں اس کی رو رہی ہے, میں کہاں سے لاؤں تیری جو ہے شادی کا سامان. خاموشی سے جو ہے اس کے سامان کا سارا انتظام کر دیا, بچی اپنے گھر چلی گئی, ماں بھی دعائیں دے رہی ہے, بچی بھی دعائیں دے رہی ہے, اللہ کو معلوم ہے, کسی کو نہیں معلوم. ایسے خرچ کرو کہ دائیں ہاتھ سے خرچ کرو, بائیں ہاتھ کو پتہ چلے, اللہ جاننے والے, اللہ جاننے. ہر روز سورج نکلتا ہے, سورج کے دائیں طرف ایک فرشتے, سورج کے بائیں طرف ایک فرشتے, دائیں طرف والے فرشتے دعا کرتے ہیں ربی آتی منفقن خلف, اللہ کی طرف سے مقرر فرمائے ہوئے, دعا کرتے ہیں اے اللہ خرچ کرنے والے کو جو اپنا مال اللہ کی راہ میں آپ کے راستے میں غریبوں پہ, مسکینوں پہ, یتیموں پہ, بیواؤں پہ اور آپ کے راستے میں خرچ کرنے والے ہیں, مال کو جو لوگ نہیں لگتے, مال کو دبا کے نہیں لگتے, خرچ کرتے ہیں, اے اللہ خرچ کرنے والے کو اس کا بدلہ تھا. ہر روز سورج نکل رہا ہے, دائیں طرف والے فرشتے کی دعا کر,
بائیں والے فرشتے دعا پر دعا کر رہے ہیں, ربی اعطی ممسکن طلب, اے اللہ جو روک کے رکھنے والا ہے, مال کو دبا کے مال جمع کیے جا رہا ہے اور سوچ سوچ کے اتنا مال جمع ہو گیا, اتنے پیسے ہو گئے, اتنا بیلنس ہو گیا, استغفر اللہ, فرشتے بد دعا کرتے ہیں, اے اللہ جب نے مال کو روک کے رکھ رہا ہے اس کے مال کو ضائع کر دے, تباہ کر دے. اب بتائیے دین پر چلنے میں کامیابی ہی کامیابی ہے اور دین کو چھوڑنے میں ناکامی ہی ناکامی, چاہے آنکھوں سے دیکھ رہا ہے, مشاہدہ کر رہا ہے کہ واہ اتنے پیسے بڑھ گئے, اتنے مال زیادہ ہو گیا, لیکن حقیقت میں یہ تو سارے مال کو تباہ کرنے والا ہے. اللہ کے حکم کو توڑ کر جو مال تم نے بڑھایا ہے, اللہ کے حکم کو توڑ کر جو مال تم نے بڑھایا ہے یہ باقی مال کو بھی تباہ کر دے گا. میرے بھائی دوست بزرگو, ایک ایک مسلمان پر محنت کرنی ہے, یہ میری ذمہ داری ہے. پوری امت کی فکر, پوری امت کا غم, دنیا بھر میں قیامت تک آنے والے جتنے انسان ہیں سب کا غم میرے دل میں ہو اور سب کی ذمہ داری میں سمجھ رہا ہوں. دن میں ان پر محنت ہو اور راتوں کو اٹھ کے اللہ سے مانگنا, دن میں محنت ہو اور راتوں کو اٹھ کے اللہ پاک سے مانگنا, اور اس کے لیے اللہ پاک کے راستے میں نکل کر, اللہ پاک کے راستے میں نکل کر ایک ایک مسلمان پہ محنت کرنی ہے, اس کو اللہ سے جوڑنا ہے, اس کو مسجد والا بنانا ہے, اس کو نماز والا بنانا ہے, وہ اپنی زندگی ساری زندگی اللہ کے حکم کے مطابق بنا لے, حضور کے طریقے کے مطابق بنا لے, اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی چین سکون دیں گے اور مرنے کے بعد بھی ہمیشہ ہمیشہ کامیاب پاتے ہیں. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. جھوٹ نہیں بولا, رشوت نہیں لی, سود نہیں لیا, نیک عمل کیا, سچ کے ساتھ کاروبار کیا اور حلال طریقے سے کمایا, پایا کہ جو نیک عمل کرے گا چاہے مرد ہو یا عورت, ایمان والا ہو, ارشاد فرمایا البتہ ضرور بس ضرور, تین تاکیدوں کے ساتھ ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے. اللہ کا ارشاد بھی کافی تھا, اللہ کا ارشاد ہی کافی تھا, اللہ رب العزت تین تاکیدوں کے ساتھ ارشاد فرما رہے ہیں, البتہ ضرور بس ضرور ہم اس کو حیات طیبہ عمدہ زندگی اچھی زندگی دیں گے, اور یہ وعدہ دنیا کا ہے, نیک اعمال پر, مال کے بڑھانے پر, چیزوں کے زیادہ کرنے پر, اسباب کے زیادہ کرنے پر نہیں, نیک عمل پر. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن. کہاں چلے گئے ہم, کہاں رہ گئے؟ اسلامی معاشرہ, حضور کی سنتیں, اللہ ہماری زندگی اچھی کر دیں گے, بچوں کی اللہ پاک بہترین تربیت فرما دیں گے. فلنحيينه حياة طيبة, البتہ اس کو ہم عمدہ, یہ دنیا کا وعدہ ہے, البتہ اس کو ہم حیات طیبہ عمدہ زندگی اچھی زندگی عطا فرما دیں گے. وَنَجْزِيَنَّ مَجْرَهُمْ, یہ آخرت کا وعدہ, البتہ ضرور بے ضرور ہم اس کو اچھے عملوں کا بدلہ عطا فرمائیں گے. آخرت دنیا بھی بن گئی, آخرت بھی بن گئی. آج دین کو چھوڑ کر اور دین کی محنت کو چھوڑ کر اپنے پاؤں پہ ہم نے خود کو لہاڑی ماری, اپنا نقصان خود کیا. دین کو چھوڑ کر, دین کے خلاف چل کر اور دین کی محنت کو چھوڑ کر اپنا نقصان خود کیا ہے. اللہ پاک تو دیکھ رہے ہیں, بندوں کو نہیں پتا, بندوں کو نہیں پتا, یہ اللہ پاک سے دیکھ رہے ہیں اور معاملہ اللہ پاک سے ہے. زندگی بناتے بھی اللہ ہے اور زندگی کے بگڑنے کا فیصلہ بھی اللہ کیسے ہوتا ہے, زندگی کے بگڑنے کا فیصلہ بھی اللہ کیسے ہوتا ہے. میرے بھائی دوست بزرگو, بس یہ طے کر لیں کہ ہم نے ساری زندگی اللہ کے حکم اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ لانی ہے اور دوسروں کو بھی اس کے لیے تیار کرنا ہے. کوئی مسلمان بھی دین کے خلاف نہ چلے جی, ہمارے بازاروں میں, ہمارے سڑکوں پر, ہمارے گھروں میں, گھروں سے باہر کوئی بھی بورڈ ایسا نہ ہو, کوئی چیز ایسی نہ ہو جو اللہ کے حکم کے خلاف, حضور کے طریقے کے خلاف. اب کتنے بورڈ لگے ہوتے ہیں سڑک کے کنارے, بے حیائی والے بورڈ, یہ اسلامی معاشرہ ہے, یہ ہماری کمی ہے. ہم خود دین پر نہیں چل رہے تو لوگوں کو ہمت ہو رہی ہے کہ ایسے ایسے کام کرتے ہیں. جب ہم خود دین پر چلنے والے ہوں گے اللہ تعالیٰ دوسروں کو اس چیزوں سے بچا لیں گے. جہاں کہیں ہمیں کوئی بے دینی کی چیز نظر آئے میں فوراً استغفار کروں, اللہ سے معافی مانگوں, یا اللہ یہ میری کمی ہے, میں نے محنت کر کے وہ معاشرہ نہیں بنایا, میں نے محنت کر کے مجھے مسلمانوں کو اس پر نہیں لایا, آج میں آ کے یہ دیکھ رہی ہوں, یہ بے حیائی کے منظر کھلے سڑکوں پر اور بازاروں میں یہ بے حیائی کے منظر نظر آ رہے ہیں, یہ میری کمی ہے, اپنی طرح منسوخ کریں.
और रो रो के अल्लाह से मांगे, अपनी मेहनतों को बढ़ाएं। हिदायत देने वाले अल्लाह हैं, लेकिन मेहनत तो मेरी हो, कुर्बानियां तो मेरी हो। अपने इसको अपनी जिंदगी का मकसद बनाएं और ना बिछोना बनाएं कि जीऊंगा तो इस काम के साथ और मरूंगा तो इस काम को करते करते, करते करते मरना है और मरते मरते करना है। इस काम को अपना हिर्ज़े जान बना लें, अपनी जान से चिपका लें। सफर में हूं, हजर में हूं, घर में हूं, बाहर हूं, जहां कहीं भी हूं, मैं दाई हूं, अल्लाह की तरफ बुलाने वाला हूं, अल्लाह की तरफ बुलाने वाला हूं। ये मेरा काम है, ये मेरी जिंदगी का मकसद है, ये करते करते मैं अल्लाह से मिलूंगा कल मरने के बाद, अपने अल्लाह के हबीब से मिलूंगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह मुझसे, मैं अल्लाह से मिलके खुश हो रहा हूँ, अल्लाह मुझसे मिलके खुश हो रहे होंगे, अल्लाह के रसूल मुझसे मिलके खुश हो रहे होंगे। ये मेरा वो उम्मती है, ये मेरा वो उम्मती है जो मेरे दीन को जिंदा करने के लिए इसने अपनी जिंदगी खपा दी, अपने चोंचने से कुर्बान किए, अपने ख्वाहिशात को कुर्बान किया और अपनी जिंदगी दीन के मुताबिक और दीन की मेहनत करने में अपने बच्चों को जुदाई बर्दाश्त की, घर वालों की जुदाई बर्दाश्त की और अल्लाह के दीन को जिंदा करने के लिए सारी जिंदगी इसने लगा दी। आज इसकी की कुर्बानी का बदला अल्लाह से दिलवाऊंगा मैं हुजूर साथ में। तो मेरे भाई दोस्त बुजुर्गों, इसका आजम फरमा लें, इसका तय फरमा लें कि इंशाअल्लाह ताला हमने इस मुबारक मेहनत को अपनी जिंदगी का मकसद बना के मौत तक करना है। कौन कौन इसके लिए तैयार है भाई? सब तैयार है इंशाअल्लाह ताला, मौत तक इस काम को मकसद बना के करना है। मकसद का मतलब ये होता है, मकसद का मतलब ये होता है कि मकसद पर हर चीज को कुर्बान किया जाता है, मकसद को कुर्बान नहीं किया जाता। तो दावत वाले काम को, हुजूर वाली मुबारक मेहनत को अपनी जिंदगी का मकसद बनाए। कभी कारोबार से मुकाबला आ गया, एक तरफ कारोबार की जरूरत, एक तरफ दावत वाले काम की जरूरत, कारोबार को पीछे करूंगा, दावत वाले काम को आगे करूंगा। इस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत राजी होकर इसके लिए दुनिया आखिर के कामयाबियों के अल्लाह फैसले फरमाए। और इसी तरह यह भी आजम फरमाए कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के दीन को और दीन की मेहनत को लेकर दुनिया के कोने कोने में जाऊंगा। इसके लिए कौन कौन तैयार है इंशाअल्लाह? देखिए, दुनिया में अल्लाह के दीन को जिंदा करने के लिए, अल्लाह के दीन की मेहनत को जिंदा करने के लिए जेब के बलबूते पर नहीं जाता आदमी। गैब, गैब से अल्लाह, गैब पे यकीन हो, अल्लाह गैब से इंतजाम फरमा, गैब पे यकीन हो, अल्लाह गैब से इंतजाम फरमा। सारी जिंदगी इस काम को करना है और पूरी दुनिया में इस काम को लेके जाना है इंशाअल्लाह। कह दीजिए एक दफा इंशाअल्लाह उठाना, इंशाअल्लाह उठाना, इस काम को लेके पूरी दुनिया में जाना है इंशाअल्लाह। हर मुसलमान से मेहनत करनी है, हर मुसलमान को हुजूर के काम वाला बनाना है इंशाअल्लाह। अब दरख्वास्त यह है, दुनिया भर में जाने के लिए एक एक साल और सात सात माह के लिए कौन कौन से भाई तैयार हैं, जरा खड़े हो जाए। एक एक साल और सात सात माह दुनिया के मुल्कों में जाने के लिए, पूरी दुनिया में जाना है इंशाअल्लाह, कोई मुल्क नहीं छोड़ना। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तो सारा मजमा खड़ा हो गया, चंद के अलावा, चंद के अलावा सारा मजमा खड़ा हो गया। माशाल्लाह माशाल्लाह, तस्वीर रखे, तस्वीर रखे, अपने अपने हल्के के जिम्मेदार है।